مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجھے امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سب کو اپنی عافیت میں رکھے ایمان کے ساتھ نعمتوں کے ساتھ شکر کے جذبے کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا مندی کے ساتھ اللہم آمین انشاءاللہ آپ سب نے اپنی نیتوں کا جائزہ لیا ہوگا انشاءاللہ آنے سے پہلے دعا پڑھ لیتے ہیں اللہم اجعل عملی کلہ صالحا وجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا الحمدللہ سب نے پڑھ لی دعا چلے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ہم نے کہاں تک کر لیا تھا ہم نے کہاں تک آیات کو کر لیا تھا آئی تھنک ہم نے جی ہم نے آیت کہاں تک کر لی تھی ایک سیکنڈ چیٹ میں آپ سب لکھے ہوں گے انشاءاللہ جی کہاں تک کر لیا تھا ہم نے آیات کو شابش بتائیے کس کو یاد ہے کسی کو نہیں یاد ہے ہم نے کہا تھا 53 شابش بارک اللہ سچا رابعہ چلیے آگے سے انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے جی آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے نا آواز میری آ رہی کنفرم کیجیے شابش الحمدللہ آواز آ رہی ہے نا جی آ رہی ہے الحمدللہ جزاک اللہ خیر السلام علیکم سسٹر فاطمہ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ نے کو ہوسٹ نہیں کیا میں شیئرنگ نہیں کر پا رہی سبحان میں یہی سوچ رہی ہوں میں نے کس میں یہی سوچ سوری نہ دیا میں بھی آپ کو کر رہی ہوں پلیز آپ اس کو کیجیے مجھے لگا میں نے آپ کو کر دیا نہیں چلے ان شاء اللہ دوبارہ سے کر لیتے ہیں ایک منٹ چلیں انشاءاللہ نادیہ دعا کو شیئر کر دیجیے اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا یہ ہو کیا ایک سیکنڈ رک جائیے ایک سیکنڈ دیجیے گا مجھے لگتا ہے کہ کچھ غلطی ہو رہی ہے جی چلیے اب نادیہ آپ گو ہوسٹ بن گئی ہوں گی انشاءاللہ چلیے انشاءاللہ ہم دعا کو دوبارہ پڑھ لیتے ہیں اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا اللہم اصلح نیاتنا وذریاتنا انشاءاللہ ہم نے آیت نمبر انشاءاللہ کہاں تک دیکھ لی تھی آپ سب کو یاد ہے کہاں تک دیکھ لی تھی آیت نمبر انشاءاللہ آگے سے کریں گے 54 سے لے کر 63 تک آج کا ہمارا لیسن ہے آپ سب ریڈی ہیں نا آپ سب کا مصحف کھل گیا ہے سب کے سامنے رکھا ہوا ہے چلیے انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر انشاءاللہ 54 سے آن ورڈ کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة وجعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم
والله لا يحب الظالمين والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللَّهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ. الحمد لله رب العالمين. ہماری الحمد للہ تجوید کا لیسن کمپلیٹ ہو گیا. مجھے امید ہے کہ آپ سب نے میرے ساتھ انشاءاللہ کیا ہوگا. انشاءاللہ چلیے انشاءاللہ کوئکلی چلتے ہیں اپنے انشاءاللہ میننگ کی طرف. چلیے ان شاء اللہ ورڈ میننگ کو دیکھ لیتے ہیں. ایک سیکنڈ مجھے دیجیے گا. 53 اوکے ان شاء اللہ. چلیے ہم لوگ ان شاء اللہ دیکھتے ہیں. ہم نے کہاں تک دیکھ لیا تھا؟ آیت نمبر 54 سے کریں گے ان شاء اللہ. وَمَكَرُوا اور انہوں نے چال چلی. وَمَكَرَ اور خفیہ تدبیر کی. اللہ اللہ نے. وَاللَّهُ اور اللہ خیر الماکرین بہترین ہے خفیہ تدبیر کرنے والوں میں. اچھا اب یہاں پہ دیکھیے وَمَكَرُوا. مَكَرُوا یہ جمع کا صیغہ ہے ٹھیک ہے نا. اگر مَكَرَ آتا اس سے پہلے اس کے بعد دیکھیے مَكَرَ ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے جب یہ ورڈ استعمال کریں گے تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے تدبیر کے معنوں میں استعمال ہوگا ٹھیک ہے. لیکن کسی تھرڈ پرسن کے لیے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور پرسن کے لیے استعمال کریں گے تو ایز اے چال کی میننگ میں نا. جیسے کسی کو کسی چیز کے اندر ٹریپ کرنا نا, جیسے کسی کے خلاف کوئی چال چلنا. تو یہاں پہ بیسیکلی یہی بتایا جا رہا ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کے جو بھی اگینسٹ تھے انہوں نے چال چلی نا. وَمَكَرَ اللَّهُ اور خفیہ تدبیر کی. تو دونوں کی میننگ میں دیکھیے ڈفرینس آئے گا رائٹ. مَكَرُوا انہوں نے چال چلی اور خفیہ تدبیر کی. کس نے؟ اللہ نے. دیکھیے اگر صرف ہوتا وَمَكَرَ ورڈ اللہ نہیں ہوتا تو آپ کہتے اس نے خفیہ تدبیر کی. لیکن چونکہ آگے اس کا فائل مینشن ہے جو کہ اسم کی شکل میں آ رہا ہے ٹھیک ہے. بات سمجھ آ رہی ہوگی انشاءاللہ کہ جو کہ اسم کی شکل میں آ رہا ہے نا. تو فائل جو ہے وہ بیسیکلی دو طرح سے آتا ہے. کبھی اسم ظاہر ہوتا ہے ناؤن کی شکل میں ہوتا ہے اور کبھی
प्रोनाउंस की शक्ल में होता है, ठीक है, कभी नाउन की शक्ल में आता है और कभी प्रोनाउन की शक्ल में आता है। तो वो मकरल्लाहु, वर्ड अल्लाह यहाँ पे एज अ फाइल आ रहा है, डूअर ऑफ द एक्शन आ रहा है। कैसे पता चला ये फाइल है? लव्स वर्ड अल्लाह की लास्ट लेटर की हरकत बता रही है कि ये फाइल है, अल्लाह ताला ने खुफिया तदबीर की। वल्लाहु और अल्लाह खैर बेहतरीन है, अलमाकिरीन खुफिया तदबीर करने वालों में से, ठीक है। तो यहाँ पे खैर बेसिकली ये भी सुपरलेटिव है, यानी सबसे बेहतरीन है, यानी अल्लाह से ज़्यादा बेहतरीन कोई खुफिया तदबीर कह ही नहीं सकता, ठीक है। क्योंकि ये खैर जो है ना, ये अल इसके साथ जो बाद में लगा है, इसकी वजह से ये खैर भी ख़ास हो गया। जब मुदाफ यानी दो इसम की आपस में रिलेशनशिप बिलोंगिंग, आपस में दो दो चीजों का ताल्लुक, जैसे मैं कहती हूँ किताबुल्लाही अल्लाह की किताब, रसूलुल्लाही अल्लाह का रसूल, तो रसूल का ताल्लुक किससे हो रहा है? अल्लाह से हो रहा है, ठीक है ना। इसी तरह किताब का ताल्लुक किससे हो रहा है? अल्लाह से। सेम इसी तरह खैरुल माकिरीन, यानी जो चाल चलने वालों में से बेस्ट कौन चलता है, तो आपस में एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप है। खैर भी इससे में नाउन है, अल माकिरीन भी इससे में, ठीक है। और माकिरीन फाइलीन के वजन पे इसम फाइल है, ठीक है, इसम फाइल है, जमा है, तदबीर करने वाले। कोई इसमें ये ट्रांसलेशन ना कर रहे कि उसने खुफिया तदबीर की, पूरा मीनिंग बदल जाएगा। क्यों बदल जाएगा? माकिरीन डूअर ऑफ द एक्शन है, लेकिन ये खास वजन पर आ रहा है, काम करने वाले, यानी फाइल है। और फाइल में भी ये एक खास कैटेगरी है, इसम फाइल, एक होता है फाइल और एक होता है इसम फाइल। ये इसम फाइल है, क्यों? क्योंकि ये खास वजन पर आ रहा है, ये एक खास डाई पर रखा गया, इसका एक पर्टिकुलर वजन है। आपको याद है टेस्ट में मैंने आपको कहा था फाइलून के वजन पर आप उसको रखते जा रहे थे, याद आ रहा है ना, फाइलून। तो ये माकिरीन माकिरून से माकिरन माकिरन माकिरानी रैनी रैनी माकिरूना रीना रीना, तो ये बेसिकली माकिरीना, ये बेसिकली इसम फाइल का सेगा, इसका वाहिद जाएंगे तो माकिरून फाइलून का वजन है, ठीक है। तो आप इसमें करने वाले का तर्जमा मिस नहीं करेंगे, ठीक है, इंशाल्लाह। इस जब फरमाया अल्लाह, अल्लाह ने, ठीक है, क्यों ने का तर्जुमा कर रहे हैं? क्योंकि आपको पता है कि अल्लाह ने, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो फरमाने वाले अल्लाह सुबहाना बताला, अगर सिर्फ होता इस कौला या ईसा, इस जब उसने कहा, फिर हम कहते, ठीक है, उसने कहा, यानी मुराद थे अल्लाह ताला ने कहा। इसका भी जो फाइल है इसम जाहिर है, ठीक है। या ईसा, ए ईसा, या का तर्जुमा कहाँ से है? ए का तर्जुमा, जैसे हम अरबी में कहते हैं ना ए लड़के, तो अरबी के अंदर जो किसी को पुकारने के लिए जो लेटर इस्तेमाल होता है, स्पेशली बहुत पांच लेटर इस्तेमाल होते हैं अरबी के अंदर, लेकिन कुरान मजीद ने या को इस्तेमाल किया, ठीक है। हरफ नेता, नेता का मतलब किसी को कॉल करना, पुकारना, तो ये उस मायने में। ए ईसा इन्नी, बेशक मैं इसको पहले भी बयान कर चुकी, क्योंकि इन्ना अन्ना उसके साथ इन्ना इंडीड होता है, बेशक या लग गई तो मैं का तर्जुमा आएगा। मुतवफ़ी का, ठीक है, मुतवफ़ी का, ये भी इसम फाइल का सीगा है, ठीक है। मुतवफ़ा का होता फा का, तो फिर ये मफूल का सीगा बन जाता। अच्छा, मुतवफ़ी खास वजन पर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो देखिए एक्स्ट्रा लेटर है ना, वाउफा या के अलावा, ठीक है, ता है, तो ये खास बाब में चली गई। इसका मतलब होता है, एक होता है लेना, वफा करना, यानी किसी चीज को ले लेना, लेकिन पूरा पूरा लेने वाला हूं, ठीक है, का तुझे, तो मुतवफी क्या है? पूरा पूरा, मुकम्मल, यानी एक चीज को मुकम्मल, जैसे पूरा पूरा ले लेना। एक होता है ना किसी चीज को, जैसे अल्लाह ताला मतलब बेसिकली क्या होता है कि कोई चीज को हम, जब हमारी मौत आती है ना, उसमें फौत का वर्ड आता है ना, इंदल मौत का वर्ड, लेकिन मुतवफी का मतलब होता है कि पूरा ले लेना, यानी जिस्म भी ले लेना, रूह को भी ले लेना, दोनों। हम जब मरते तो हमारी रूह निकलती, जिस्म तो रहता, जिस्म को तो हम जाके दफन कर आते, लेकिन रूह निकल जाती है ना। तो कहने का मकसद क्या है? मुतवफी पूरा पूरा लेने वाला, का तुझे, वराफियों का, और उठाने वाला हूँ, और उठाने वाला हूँ, का हमारे नाम भी रखा जाता है राफिया ना, इसी तरह रिफत, ये सब बुलंदी की मीनिंग में आते हैं, उठाने के मीनिंग में आते हैं, ठीक है। तो वराफियों का, उठा लेने वाला, ये भी राफियुन फाइलुन का वजन है, ठीक है। तो ये भी क्या है, इसमें कोई ये ट्रांसलेशन ना कर दे कि इसको वर्ब समझ के कर दे कि मैं उठा लूंगा या उठा, मैंने उठाया, सारा मीनिंग गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, दोनों इसम फाइल के सीगे हैं, और उठाने वाला हूँ का तुझे, इलैया तरफ अपने, यानी मुराद है अपनी तरफ, अपनी तरफ,
ठीक है। व मुताहिरु का और पाक करने वालों, ये भी इसम फाइल का सेगा है, ठीक है। मुताहरु का हाँ पे अगर फतह आ जाती तो इसे मफूल का सेगा होता, पाक किया गया तुझे, लेकिन यहाँ पे क्या है, पाक करने वाला हूँ। व मुताहिरु का और पाक करने वाला हूँ का तुझे, मिनल्लजीना उन लोगों उनसे या उन लोगों से या उन मिनल्लजीना यानी मुराद है उनसे जिन्होंने क्या कफारू कुफर किया। ये अब इसमें देखिए कुफर किया अब यहाँ पे शुरू में आ गया, जिन्होंने कुफर किया, जिन्होंने कुफर किया, ठीक है। अब आप यहाँ पे नहीं लिखेंगे उन्होंने कुफर किया। वह जाइलू और बनाने वाला, ये भी फाइल इसम फाइल आ रहा है, ठीक है। तो कोई भी इसमें जाइलू का ट्रांसलेशन जाला का ना कर दे कि उसने बनाया या यजालू वो बनाता है, ऐसे ट्रांसलेशन ना कीजिएगा। वह जाइलू और बनाने वाला हूँ, अल्लजीना उनको जिन्होंने इत्तबाउ का पैरवी की तेरी, ठीक है। तबा पैरवी की तेरी, क्या ये तो का तर्जुमा तेरी कर रहे हो, ये तो आपको बात ही है ना, पैरवी की तेरी। फाउका ऊपर, अल्लजीना उनके जिन्होंने कफारू कुफर किया, इला यौमिल कियामा कयामत के दिन तक, इला तरफ होता है मुराद है कि मुराद क्या है, कयामत का दिन। अब ये देखिए यौमिल कियामा, अब कयामत का ताल्लुक किससे है, दिन के साथ, ठीक है। यौमिल कियामा ये होता है आपस में दो इस्मों का ताल्लुक, रिलेशनशिप बॉन्डिंग एक दूसरे के साथ मुताबकत करना, मुराद है कि एक दूसरे की बिलोंगिंग को जाहिर करना कि यौमिल कियामत कयामत का दिन, इला मुराद हो जाएगी कयामत के दिन तक, ठीक है। ये कहलाता है मुदाफ मुदाफिली अरबी के टर्म में। सुम्मा फिर इलैया मेरी तरफ, मेरी ही तरफ, मरजिउकुम मरजिउकुम राजा लौटना, हम कहते हैं रुजू कर लो, लौट जाओ, ठीक है ना, वही वही ये वर्ड है मरजिउकुम। तुम का तर्जुमा क्या, तुम्हारा लौटना है तुम्हारा, ये भी ना बेसिकली मस्तर है, मस्तर है, ठीक है, मस्तर है ये, इसीलिए देखिए इसका ट्रांसलेशन क्या कह रहे हैं, लौटना है। हम ये नहीं कह रहे कि लाइक इसका इसका ट्रांसलेशन जैसे लाइक अगर ये कोई वर्ब होता तो शुरू में मीम नहीं आता, ठीक है। मरजिउकुम लौटना है कुम तुम्हारा, फअहकुमु तो मैं फैसला करूंगा, मैं का ट्रांसलेशन कहाँ से कर रहे हैं, हमजा पे जो फतहा आ रही है, फअहकुमु, ठीक है। अगर होता फनाहकुमु तो हम फैसला करेंगे, ठीक है। अगर होता याहकुमु तो वो फैसला करेगा, फतहकुमु तो तू फैसला करेगा, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं फअहकुमु तो मैं फैसला करूंगा, ठीक है। बैनकुम तुम्हारे दरमियान, तुम्हारे दरमियान, फीमा उसमें जो कुंतुम थे तुम, फी ही जिसमें, तख्तलिफून इख्तलाफ तुम इख्तलाफ करते, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए तख्तलिफून खालाम फा है, एक्स्ट्रा लेटर्स आपको नज़र आ रहे हैं, ता जो है आपको पता है ये तो मुदारी की, मैंने आपको शुरू में बताया था, या ता हमजा नून शुरू में आ जाए तो फिर हम इसका ट्रांसलेशन जैसे प्रेजेंट में करते हैं या फ्यूचर में, लेकिन इसमें एक और ता भी है ना, तो ये खास बाप की तरफ चली गई, इख्तलफा यख्तलिफू से तख्तलिफू तुम इख्तलाफ करते, तुम इख्तलाफ करते। फअम्मा तो रहे अल्लजी अल्लजीना वो जिन्होंने कफारू कुफुर किया, फअउअज़्ज़िबुहुम फअउअज़्ज़िबुहुम, तो फा तो ये उ है ना, इसका ट्रांसलेशन हमजा पे जो दम है मैं, उअज़्ज़िबुहुम मैं अजाब दूंगा हम उन्हें, देखिए इतना छोटा सा वर्ड और कितनी डिटेल मीनिंग है ना, कि मैं तो मैं अजाब दूंगा हम उन्हें, तो ये अज़्ज़बा युअज़्ज़िबु आयफा उअज़्ज़िबु, ठीक है ना। तो इंशाल्लाह आप जब करेंगे इंशाल्लाह ग्रामर कभी तो फिर समझ आएगा, ये खास बाब है ना, बाबी तफ़ईल है, ठीक है। अज़्ज़बा युअज़्ज़िबु जिसे कहा जाए तो अज़्ज़िब इसका आता है, इंशाल्लाह आप इसको देखेंगे, लेकिन ये मुदारे है, ठीक है। तो मैं अजाब दूंगा क्योंकि हमजा शुरू में आ गई, ठीक है। आइन ज़ाइल बा इसका रूट वर्ड है, तो मैं अजाब दूंगा होम जमा का सेगा, ये होम जमा है, उन्हें अजाबन शदीदन अजाब शदीद यानी सख्त अजाब, ये खास कंपाउंड है, इसको अरबी के टर्म में कहते हैं मुरक्कब तौसीफी, ठीक है। इसको अरबी के टर्म में तो हम कहते थे तौसीफी, लेकिन हम अजाब जो है वो जिसे कहा जाए नात है यानी सिफत है, सॉरी मौसूफ है, और शदीदन इसकी सिफत है,
नात है, ठीक है। अजाब को आप कह लीजिए मौसूफ, मौसूफ जिसकी खूबी बयान की जाए, और शदीदन जो है उसकी खूबी है, मुराद है कि इसकी सिफत बयान की जा रही है, ठीक है। तो अजाबन शदीदन एक खास कंपाउंड है जिसको मुरकबे तौसीफी कहा जाता है, ठीक है। आगे आ जाइए सख्त अजाब, ठीक है, यानी सख्त अजाब की बात हो रही है। फिर दुनिया, दुनिया में ये भी अल्हम्दुलिल्लाह खास मुरकब है, मुरकब जारी वल आखिरा, और ये मुरकब अतफी बन जाता है वाओ जब इसके साथ लग रही है, और आखिरत में वामा, और नहीं लहुम उनके लिए मिन नासिरीन मददगारों में से, मुराद है कि कोई मददगारों में से, मिन की वजह से हम इसका ट्रांसलेशन कोई मददगारों में से। व अम्मा और नासिरीन फाइलीन का वजन है, ये भी क्या मैं नासिरीना फाइलीना मददगारों में से, या मिन लग गया ना, या अगर सिर्फ होता नासिरीन तो हम कहते हैं उनके लिए कोई मदद करने वाला, लेकिन मिन लग गया तो मददगारों में से कोई, ठीक है। वह अम्मा और रही अल्लज़ीना वो जो आमनु ईमान लाए, व आमिलु सालिहात, अब यहाँ पे देखिए आमिलु आमला ये जमा का सीगा, आमिला आमिला आमिलू, और उन्होंने अमल किए, क्योंकि यहाँ पे फाइल नजर नहीं आ रहा, तो फाइल जमीर की फॉर्म में है, प्रोनाउन की शक्ल में, ठीक है। तो अगर अब आपने यहाँ पे उन्होंने नहीं लिखा, आपने कहा और अमल किए नेक, नहीं, और उन्होंने अमल करने वाले कोई है ना, तो आप कहेंगे उन्होंने अमल किए, अस्सालिहात नेक, फयुवफ्फीहिम, अगेन देखे व फयुवफ्फी पूरा पूरा देना, तो वो पूरा पूरा देगा हिम उन्हें, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखिए ये जो युवफी जो है वो मुदारे है, या शुरू में लग रही है ना, अगर ता होता तो तू, यहाँ पे होता तो तू फिर पूरा पूरा देगा, तो वो पूरा पूरा देगा। उजूर हूँ अजर उनके, उजूर अजर की जमा है, ठीक है, हम उनके, वल्लाहु और अल्लाह, ला नहीं, युहिब्बु पसंद करता या मोहब्बत रखता, लेकिन यहाँ पे वो का ट्रांसलेशन भी करेंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ पे आगे ना जालिमी ना ये बेसिकली ये इसका मफ़ऊल है जालिमों से, तो अल्लाह से यहाँ पे अल्लाह ला नहीं वो मोहब्बत रखता, ठीक है, अज़ालिमीन ये जालिमों से, जालिमों से। आगे देखिए जालिका ये नथलूहू, नथलू है, अगर उथल अथलू होता, यथलू होता, या जिसे कहा जाए तथलू होता, तो उसी हिसाब से मीनिंग बदल जाते, नून है तो हम, नथलूहू हम तिलावत कर रहे हैं, हु उसके, हम तिलावत कर रहे हैं, हु उसे, अलैका आप पर, आप पर, मिनल आयाती आयात में से, ये जमा है आयतुन की जमा है आयात, व जिक्री और जिक्र, अल हकीम बहुत हिकमत वाले से, बहुत हिकमत, हकीम जो है ना फ़ाइल का वजन है, इसके अंदर एग्जेजरेशन है, बहुत हिकमत वाले से, इन्ना बेशक मसला मिसाल ईसा, ईसा अलैहि सलाम की, इंदल्लाही अल्लाह के नज़दीक। अब देखिए कि ये भी आपस में ताल्लुक हो रहा है ना, तो ये ज़र्फ़ और मुदाफ़िल ही है, अल्लाह के नज़दीक, कमसली मानन मिसाल, आदम आदम के है, खौलाकहू, अब पूरा ये पूरा कंप्लीट जुमला है, जुमला फेल या खाला का फेल है, और उसने पैदा किया, हु उसे, ठीक है। अब खाला का इसमें देखिए आगे कोई वो नहीं आ रहा कि कोई, जैसे मैंने आपको कहा था जो डूअर ऑफ एक्शन होते हैं वो दो तरह से आते हैं, जैसे होता खालकल्लाहु, अल्लाह ने पैदा किया, अब मैं सिर्फ कह दूँ खालका तो आप कहेंगे उसने पैदा किया, डेफिनेटली पैदा करने वाला कोई है ना, कोई है, आपको पता ही है, बगैर एक्शन, यानी एक्शन जो हो रहा है उसके पीछे डूअर ऑफ एक्शन जरूर है, उसके बगैर काम हो ही नहीं सकता, तो अगर होता खालकल्लाहु तो आप कहते अल पैदा किया अल्लाह ने, लेकिन अब यहाँ पे कोई फाइल जो है वो जाहिर नहीं है, नाउन की शक्ल में नहीं है, तो इसका मतलब है प्रोनाउन की शक्ल में, तो खलका के अंदर इसका फाइल हुआ मुस्ततर है, छुपा हुआ, हिडन है, अब वो क्या है, हुआ उसने पैदा किया, हु उसे, ये मफ़ूल है, हु उसे, मिन तुराबिन मिट्टी से, सुम्मा फिर, कौला फरमाया, ठीक है, ये भी कह सकते हैं फिर उसने फरमाया, ठीक है, ज्यादा बेहतर है, लहू उसे, कुन हो जा,
फयकून तो वो हो गया, तो वो हो गया। अलहकु हक में रब्बी का आपके रब की तरफ से है या तेरे रब की तरफ से, दोनों दोनों मीनिंग ठीक है। फला तो ना तकुन आप हो, या आप प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो इसलिए कहा जा रहा है कि आप हो मिनल मुमतरीन, मना तुम हो, ट्रांसलेशन होता है ता का ना, मिनल मुमतरीन शक करने वालों में से, ठीक है। शक करने वाला, ये मुमतरीन भी इसम फाइल फाइल का वजन है, ठीक है। मुमतरीन री रा के नीचे जो कसरा है ना, ये बता रही है कि ये इसम फाइल का है, और इसम फाइल बहुत सारे वजन पर आता है, तो इंशाल्लाह मतलब डिपेंड करता है कि हम कौन से वर्ब से बना लें, सुलासी मुजरद से बना रहे हैं या सुलासी मजीद। ये सुलासी मजीद है ना, ता है, मीम रोया इसका रूट वर्ड है, ता से पता चल रहा है कि ये जो बाब है, बाबी इफ्तेआल से बन रही है, ठीक है। तो इसी वजह से हम कहेंगे शक करने वालों में से, ठीक है। फमन तो जो कोई हाजा का झगड़ा करे, ठीक है, का आपसे, हाजा कहते हैं यानी झगड़ना, झगड़ा करे, क्यों, क्योंकि ये पास्ट टेंस है, ठीक है, झगड़ा करे। अब कोई इसका ट्रांसलेशन ये ना कर दे, अगर ये यू हाज यू होता या ता हमजा नून शुरू में लगता तो फिर करते क्या, वो झगड़ा करता है या करेगा आपसे, ठीक है। यहाँ पे क्या, झगड़ा करे आपसे, फी ही उसमें, मिम बादी बाद उसके, माँ जो जा का आ गया, जा आ गया का आपके पास, ठीक है, आपके पास, जा आ का आ गया आपके पास। जा भी क्या है, माजी है, आएगा या आता है, ये मीनिंग अगर आप करेंगे तो गलत हो जाएगा। आ गया पास्ट टेंस है, ठीक है, का आपके पास, मिनल इल्म इल्म से, फकुल तो कह दीजिए, तआलो आओ आओ, फकुल यहाँ पे ये अमर का सीगा है, ठीक है। तो कोई कुल का तर्जुमा ये हम कहते हैं ना, कुल हु वल्लाहु अहद, कह दो कि अल्लाह एक है, तो ये कुल है, फाल लग गया अतफ का, तो कह दीजिए तआलो आओ, ये भी कहा जा रहा है, तआलो आओ, हुक्म दिया जा रहा है। नदउ हम बुलाते हैं, यदउ तुम, वो बुलाता है, ठीक है, तदउ तुम बुलाते हो, नदउ हम बुलाते हैं, अदउ मैं बुलाता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, नून लग गया, तो हम बुलाते हैं, अब ना आना अपने बेटों को, व अबनाअकुम और तुम्हारे बेटों को, ये इबन की जमा है अबना, ठीक है। व निसाअना ये भी अपनी औरतों को, व निसाअकुम और तुम्हारी औरतों को, जी सिस्टर फातमा सॉरी, ये इसमें जो वर्ड है तआलाउ, अब इसमें मीनिंग सिर्फ आ रहा है आओ, और इसका जैसे रूट वर्ड है वो भी आइन लाम वाओ ही बनेगा, तो इसमें ता किस मीनिंग में आ रही है, तुम आओ कर सकते हैं मीनिंग, नहीं नहीं तुम नहीं करेंगे, ये बेसिकली आप इंशाल्लाह पढ़ेंगे एक वर्ब पढ़ेंगे, ठीक है, फाआला से एक वर्ब आता है तफाआला या तफाआलू, ठीक है। एक यहाँ पे गौर से देखिएगा, हम जब पढ़ते हैं ग्रामर के अंदर तो एक जिसे कहा जाए बाब होते हैं, लेटर के एतबार से हम वर्ब को डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड देते हैं। कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके फर्स्ट लेटर में सिर्फ तीन लेटर होते हैं, जैसे जाला कतबा, सब में तीन लेटर है ना, लेकिन ये जो है ना, ये जो ताला, इसमें अगर आप देखेंगे तो इसका जो पहला सीगा है उसमें है ताला, ठीक है, ता ता और फिर लाम है, तो इसमें ता आइन लाम आग आइन के बाद अलफ भी अटैच है, तो इसमें एक्स्ट्रा लेटर है, ठीक है, ता ला इसमें अलफ एक्स्ट्रा लेटर है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप गौर से देखिए ता भी एक्स्ट्रा है, क्योंकि आइन लाम और जिसे कहा जाए वाओ इसका रूट वर्ड होता है, ठीक है। तो कहने का मकसद क्या है कि कुछ ऐसे वर्ब होते हैं कि जिसमें तीन से जायद लेटर होता है, ठीक है। अब होता क्या है, जब हम इसका ताला का जब हम इसका मुदारे बनाते हैं, या तालू बनता है, ठीक है। अब या को अमर बनाने के लिए हमेशा मुदारे से बनाया जाता है, तो या को हटाएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह अमर बनाने के लिए क्या होता है, जब नेक्स्ट लेटर को पढ़ा जाता है या तालू था, तो हमने क्या किया, या तालू को हमने हटा के ना फिर कैसे बनाया कि या हट गया तो ता रह गया, अब हम इसको रीड कर सकते हैं। तो बेसिकली ये अमर का सीगा बनाने का इंशाल्लाह किसी दिन, वैसे तो आपको समझ नहीं इतना आ रहा होगा, लेकिन आसानी से समझ लीजिए कि कुछ वर्ब ऐसे होते हैं जो जो तीन लेटर पर मबनी होते हैं, उनको सुलासी मुजरद कहा जाता है। मुजरद का मतलब ओनली, और सुलासी का मतलब तीन, ओनली थ्री लेटर्स, लेकिन
कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनमें तीन से जायद लेटर होते हैं, तो उनमें से वन ऑफ द कैटेगरी है बाबे तफाउल, ये उसी कैटेगरी का है, तफाउल ताउल ये उसी कैटेगरी का है, ठीक है ना इंशाल्लाह। तो यहाँ पे ता बेसिकली ये अमर का सेगा है, तो वैसे तो कहा जा सकता है तो कह दीजिए तुम आओ, ठीक है, क्योंकि हुक्म जो दिया जाता है वो सामने वाले को दिया जाता है, लेकिन आप बाज़ो ख़त सामने वाले से ये नहीं कह रहे होते कि तुम आओ, आपको पता है जब आपके सामने कोई बैठा होता है आप कहते आओ चलो, है ना, ऐसे ही कहा जाता है ना हम उर्दू में, ये तो नहीं कहते तुम चलो, हम उसको कहते चलो, हम ऐसे ही उर्दू में इस्तेमाल करते आओ, हम ऐसे नहीं कहते कि हाँ जब बहुत सारे लोग होते तब तो हम कहते नहीं तुम आओ, तो कहने का मकसद है दोनों किया जा सकता है, कोई मसला नहीं है, लेकिन अंडरस्टूड सी बात है कि जिससे खिताब किया जाता है, जिससे बात की जा रही होती है, तो वहां पे पता होता है कि सामने वाला मौजूद है, तो मुराद बस कह देते हैं आओ, ठीक है, तो एनी आओ, लेकिन अगर आपने कहा तुम आओ तो भी ठीक है, ठीक है, दोनों दोनों ठीक है। तो सिस्टर फातिमा, इसमें अगर ताआलौ अगर सिंपल वर्ड मीनिंग में आएगा तो उसमें तुम लिखना जरूरी है, लेकिन अगर इन आयत आएगा तो अगर तुम ना भी लिखें तो चलेगा? नहीं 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 नहीं, अगर आप आयत में जरूरी नहीं होगा कि आप देखिए जो कुछ चीजें होती है ना, कि जैसे अगर आपका अमर में जो एक अंडरस्टैंडिंग होती है वो यही होती है कि अमर जो है फेल मुजारे के हाजिर के सीगों से बनता है, हाजिर का सीगा मतलब जैसे होता है, एक होता है थर्ड पर्सन, जब देखिए तीन तरह के वर्ब होते हैं ना, यानी अगर आपके एक थर्ड पर्सन है जो आज एबसेंट है उनको हम कह देंगे थर्ड पर्सन है या आज क्लास में मौजूद नहीं है, सपोज कीजिए आप में से कोई सिस्टर मौजूद नहीं, अब मैं उनकी बात करूंगी तो मैं कहूंगी उनको चाहिए, सलमा को चाहिए कि वो ये काम करें, आफिया को चाहिए कि वो काम करें, आप मौजूद नहीं है तो मैं ऐसे उनकी बात करूंगी, ठीक है ना। अगर मैं सेकंड पर्सन से आपसे मुखातिब हूँ, ठीक है, तो मैं वो क्या होता है सेकंड पर्सन कहलाते हैं, आप मैं फर्स्ट पर्सन हूँ, मैं कलाम करने वाली हूँ, ठीक है, मुतकल्लिम हूँ मैं कलाम कर रही हूँ, आप कौन है सेकंड पर्सन, आप मेरी बात सुन रहे हैं, राइट, तो अंडरस्टूड है कि मैं आप ही से मुखातिब हूँ, तो मैं आपसे कहूंगी पढ़िए, अब मैं ये नहीं कहूंगी आप सब पढ़ें, मैं सिंपल अंदाज से अरबी का आपको कह दिया जाता है आप मतलब हम कहते हैं पढ़ें, मतलब खोल लें कुरान, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप अलग से भी आए या वैसे भी आए, अगर आप तुम लगाएं तो भी अच्छी बात है, नहीं लगाएं तो इसके अंदर एक अंडरस्टूड सी बात होती है, जहन में होता है कि यहाँ पे आओ का तर्जुमा इटसेल्फ बता रहा होता है कि ये अमर का है और अमर हमेशा हाजिर के सेगों से बनता है, तो अंडरस्टूड सी बात है कि यहाँ पे तुम मौजूद है, ठीक है, बात समझ आ रही है कि यहाँ पे तुम मौजूद है, कोई अगर लिख भी देता है कि तुम आओ तो भी ओके, नहीं भी लिखता तो भी, क्योंकि आओ इटसेल्फ बता रहा है किसका ट्रांसलेशन के बेसिकली ये अमर है, ठीक है, आओ, हम ये नहीं कह रहे आते हो या आओगे या आए, है ना, ये नहीं कह रहे ना, आओ इसका मतलब है पढ़ो पढ़ो खाओ पियो, तो इसका मतलब है कि मैं सामने वाले से कह रही हूँ, तो ये ग्रामर की सेंस में अंडरस्टूड सी बात है कि यहाँ पे ये अमर का है, और अमर बनाने के लिए कोई जो मुदारे के 14 सीगे हैं उनमें से सिर्फ हाजिर के सीगे इस्तेमाल होते हैं, थर्ड पर्सन के मुतकल्लम के सीगे इस्तेमाल नहीं होते, इसी वजह से हम बाज़ों को तुम नहीं लगाते, वो अंडरस्टूड सी बात होती है कि अमर के, चूंकि ये अंडरस्टैंडिंग में है कि ये तो सिर्फ हाजिर के सीगों से बनता है, यानी जो जो कलाम सामने वाले का मुराद है कि जितने भी प्रेजेंट के सीगे हैं उससे बनता है, तो लिहाजा अक्सर हम इसमें तुम नहीं लगाते, हम कहते थे तो कह दीजिए यहाँ पे भी देखिए कुल है ना, कह दीजिए, ये नहीं कहा कि आप कह दीजिए, आप कह दीजिए, पता है कुल कह दीजिए, तो यहाँ पे कहने का मकसद है कि यहाँ पे इसी अंदाज से अमर को किया जाता है, लेकिन अगर कोई तुम आओ कह दे तो भी कोई हर्ज नहीं है, ठीक है, उसको भी पता है, सामने वाले को ही पता है कि इस अंदाज से बात की जा रही है, बात समझ आ गई है, तो आओ ठीक है, ट्रांसलेशन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि अमर है, आओ इटसेल्फ मीनिंग बता रहा है कि ये अमर है, और अमर हमेशा हाजिर के सीगों से बनता है, जैसे कहा जाए फेले मुदार
मुदारे अमर जो हम बनाते हैं मुदारे हाजिर के सेगों से बनता है। ठीक है, उम्मीद है बात समझ आ गई होगी। कहाँ पे थे हम, अनफुसा को यहाँ तक कर लिया था ना हमने। ठीक है, और तुम अपना, हाँ अनफुसा ना और हम खुद, व अनफुसा कुम और तुम खुद, सुम्मा फिर नब तहिल हम गिड़गिड़ा कर दुआ करें। नब तहिल, ठीक है, नून की वजह से यहाँ पे हम का ट्रांसलेशन है, गिड़गिड़ा कर दुआ करें। इसका रूट वर्ड इंशाल्लाह देखेंगे तो बताएंगे, इसका मतलब होता है, ठीक है, बहालम बहल, ये ता जो है एक खास बाप के अंदर आ जाती है, ता एक्स्ट्रा है जो कि एक बाप की निशानी। मैंने आपको कहा था कि कुछ ऐसे बाप होते हैं जो उनका पहला सीगा जो होता है वो तीन से जायद होता है, उसको सुलासी मजीद फी कहा जाता है। हम गिड़गिड़ा कर दुआ करें, ठीक है, फनजअल फिर हम करें, हम करें, ठीक है, नजअल फिर हम करें, लानत ला, ये नून का तर्जुमा है, ठीक है, नून का, ये भी अमर का है, ठीक है, अमर का सीगा, नजअल अजअल जी, ठीक है, ये सारे ये अमर के सीगे आ रहे हैं। हम गिड़गिड़ा कर दुआ करें, हम फिर हम करें, लानता, लानता क्या है, लानता सॉरी लानत, लानत अल्लाह, अल्लाह की, अलल काजिबीन झूठों पर, ठीक है, काजिब काजिबीन भी जो है ना वो फाइलीन का वजन है, ठीक है, काजिबीन फाइलीन का वजन है, इसम फाइल है लेकिन अला लग गया, अगर होता सिर्फ लानत अल्लाही लानत अल्लाही काजिबीन, अला नहीं होता तो फिर हम कहते झूठ बोलने वालों पर, ठीक है, लेकिन चूंकि अलल काजिबीन है तो झूठों पर। इन्ना बेशक, हाजा ये, लहुआ अलबत्ता वो, अल क़ससु क़िस्सा है, क़िस्से हैं, अलहक़ु सच्चे, वमा और नहीं, मिन इलाहिन कोई इला, इल्ला सिवाय अल्लाह, अल्लाह के, व इन्ना और बेशक, अल्लाह अल्लाह, लहुआ अलबत्ता वो, ये लाम जो है ना ये ताकीद के लिए आई है, अल्लाह ताला ऐसे भी कह सकते थे इन्नल्लाहा अज़ीज़ुल हकीम, लेकिन हुआ, एक तो हुआ ज़मीर वैसे ही ताकीद के लिए लाई जाती है, लेकिन उससे पहले लाम लग गया तो मज़ीद ताकीद है, ताकि याद कि जो हुआ कभी आप देखते हैं अंता, कभी देखते हैं आप हुम, तो ये हुम बिहारी जीना मिनन्नार, तो ये जो इस तरह की जमाए प्रोनाउंस लाए जाते हैं ये कलाम के अंदर जोर पैदा करने के लिए ताकीद, लेकिन साथ साथ लाम भी ताकीद का, दोनों ताकीदें जमा हो गई तो बात को मेंशन कर दिया कि वो ही जबरदस्त है, बहुत जबरदस्त और बहुत एक ये जो लहू है लाम ताकीद, हम इसका तर्जुमा यकीनन भी लिख सकते हैं ना? नहीं, यकीनन आप उस सेंस में कह सकते हैं, नहीं आप ये ज्यादातर हम कद का तर्जुमा या इन्ना का तर्जुमा, यहाँ पे ना लाम दो तीन तरह के होते हैं, तो इसका आप फिलहाल अब अलबत्ता ही ट्रांसलेशन कीजिए, ठीक है ना, फिर मैं आपको बताऊंगी लाम के अंदर किस अंदाज से जो वर्ब से पहले आता है तो फिर उस लाम को, कभी कभी आप देखते हैं कि वर्ब से पहले भी एक लाम आ जाता है, ठीक है, कभी कभी आप देखते हैं कि ये इसम से पहले लाम लगाया जाता है, तो इसका फिलहाल आप अलबत्ता कीजिए, अलबत्ता वो, अल अजीज बहुत जबरदस्त है, अल हकीम खूब हिकमत वाला है, फिन फिर अगर तवल्लाउ वो मुंह फेर जाए, ठीक है, तवल्लो ये ता की वजह से कोई ये ना करे कि तुम मुंह फेर जाओ, नहीं ये भी एक खास बाप के अंदर आ रहा है, ता बता रही है, ठीक है, तो इसी वजह से यतवल्लो से तवल्लो बन गया, ठीक है, वो मुंह फेर जाए, फइन्ना तो बेशक, बेशक अल्लाह, अल्लाह अलीमुन खूब जानने वाला, ठीक है, अलीमुन खूब जानने वाला, बिल मुफसिदीन फसाद करने वालों को, मुफसिदीन भी ये भी इस्म फाइल का वजन है, यानी काम करने वाला, फसाद करने वालों को, ठीक है, और यहाँ पे बाज़ोकत बा होती है, से का मीनिंग भी देती है, ठीक है, बाज़ोकत बा जो है बेसिकली शुरू में क्यों लाई जाती है कलाम के अंदर, जिसे कहा जाए सूर पैदा करने के लिए, खास करने के लिए, कि वाकई अल्लाह ताला खूब जानने वाला है फसाद करने वालों को, बाज़ों को बा एक्स्ट्रा भी होती है, ठीक है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, तो एनी हाउ उम्मीद है कि बात समझ आ गई होगी, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर 54-55 आयत में मुतवफ़ी का और मुताहिरु का है ना, तो उसमें मीम पे जो दम्मा है वो क्या शो कर रहा है, मुताहिरु का
और कहाँ पे करी मुताहिरुन, तो नहीं नहीं देखिए असल में ना ये खास वजन है, ठीक है। अब आप देखिए मुफ़ैलुन का वजन होता है, मगर अब आपको मैं कैसे इसको समझाऊं खुल के। एनी हाउ देखिए जब इसम फाइल क्या होता है, डूअर ऑफ एक्शन होता है। अगर जब कॉम्प्लिकेटेड है तो फिर छोड़ दीजिए। किसी बात समझ लें खाली, दोनों इसम फाइल का वजन है, ठीक है। कैसे पता चल रहा है कि देखिए रूट वर्ड, देखिए रूट वर्ड खास मैं आपको आसान से अल्फाज में कोशिश करती हूँ समझाने के लिए। हमेशा मीम पर दम्मा रहेगी, एक जैसे हम कहते हैं ना किसी चीज को वजन पे रखते हैं, ठीक है, मीम पर हमेशा दम्मा रहेगी। अब खास कर देखिए मुताहिरु का रूट वर्ड क्या है बताइए, तोहारा, राइट राइट यही है ना। और मुतवफी में वाव फाया है ना, यही है ना। तो वाव फाया आइन कलमा कौन सा है इसमें, आपको मैंने बताया था फा आइन लाम कलमा। अब आप वाव को फा की जगह रखिए, ठीक है, आइन को जो है फा की जगह रखिए। आइन का कलमा। हाँ, तो अब याद रखिए जब आइन कलमा कसरा होता है तो हम कहते हैं इसम फाइल का सेगा, मीम पर हमेशा दम्मा आएगी। और आइन कलमा विद कसरा, अगर आइन कलमा विद फतहा आ जाता है वह मुताहरु का, अब हम कहेंगे कि ये इसम फाइल नहीं है, इसम मफ़ऊल का सेगा है, ठीक है। तो मुताहिरु में भी देखिए तोहरा, हा जो है वो आइन कलमा है, ठीक है ना। फा आइन लाम से देखिए, तो जो है फा आ, हा जो है वो आइन और रा जो है लाम, है ना। आपकी आपको मैंने करवाया था ये चीज ना। तो अगर होता मुताहरु का तो आप कहते कि ये इसम मफूल का सेगा, यानी पाक किया गया तुझे, ठीक है। लेकिन क्या है इसम फाइल कैसे, जब हा कल आइन कलमे के नीचे कसरा आ जाए, वट एवर आप कौन से अब रूट वर्ड उस पे रखें, आइन कलमा मस्ट विद कसरा, ठीक है। ये होता है कब, जब अफाल, जब फेल सुलासी मजीद होता है, यानी उनका पहला लेटर तीन से ज्यादा हर्फ पर मुश्तमिल होता है। जैसे हमने मुताहरा ताहरा या ताहरु से बनाया ना, जैसे नज़ला युनज़िलु मुताहरा युताहिरु, तो इसका मतलब है ताहरा तो रूट वर्ड है, लेकिन हा के ऊपर शद देख रहे हैं कि इससे आपको पता चल रहा है कि इसके पहले सीगे में हा दो दफा आई है ना। हा पे शद का मतलब क्या होता है, आप इसको ट्वाइस पढ़ रहे हैं, राइट, अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो फिर ऐसे मौके पर जो वजन बनाया जाता है मुफ़ैलुन का वजन होता है, और अकॉर्डिंगली एक्स्ट्रा लेटर जहां पर होते हैं वहीं पे लगाया जाता है। छोटी सी बात को बस समझ लीजिए, अगर अगर माजी में तीन लेटर है तो फाइलुन के वजन पर वजन इसम फाइल आता है, जैसे जाएलुन आपने देखा, जाएलुन बनाने वाला, जाएलुन बनाने वाला। लेकिन क्योंकि जाला से जाएलुन सिर्फ तीन लेटर थे, जी माइल, कतबा से कातिबुन, तलबा से तालिबुन, ठीक है, कसदा से कासिदुन, इसी तरह तीन से जायद लेटर होता तो फिर अब ये फाइलुन के वजन पर नहीं आएगा बल्कि मोफ़ेल उनके वजन पर आ जाएगा। तो फिर उस मीम के ऊपर हमेशा दम्मा आएगी और आइन कलमा विद कसरा, ठीक है। अगर समझ आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह जब कभी ग्रामर पढ़ेंगे तो और समझ आ जाएगी, उम्मीद है थोड़ा समझ आ गया होगा। वयाकुम आमीन। चलिए अब हम इसको देख लेते हैं, हमारी पूरी आयत हो गई, मीनिंग सॉरी रूट वर्ड की तरफ चलते हैं। व मकरु कौन बताएगा, कोई भी एक माइक खोल ले, टाइम कर ले। मीम काफरा, मीम काफरा, ठीक है, आ जाइए। माँ की ये सारा वही है, माँ की रीन, मकरु मकर, ये सारे ने ना, अल्हम्दुलिल्लाह। قال الله يا عيسى اني متوفي का बताइए, वाव फाया, वाव फाया, ठीक है, वाह फाया, वाव फाया, ठीक है। व राफिउ का, राफाइन, राफाइन, ठीक है। मुताहिरु का, तोहरा, तोहरा, ठीक है, आ जाइए। क्या ये तो कैफर हुआ, साने जाइल भी आसाने जी। इत्तबाउ का, ताबाइन, इंशाल्लाह मुझे याद दिलाएगा, मुझे आपको थोड़ी सी और तजवीद करवानी है कि हम इसको इत्तबाउ क्यों पढ़ रहे हैं। कभी हम जब जैसे कोई हमजतुल वसल आता है तो दरमियान में कैसे पढ़ा जाता है, ठीक है, कि हमजा पे फतह लगाएं, कसरा लगाएं, दम्मा लगाएं, कैसे पढ़ता है, ठीक है ना। बस इतनी सी अगर आपके जहन में अगर अभी बात याद रह गई तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं, मैं आपको करवाऊंगी। यहाँ पे मैं हमजा के नीचे कसरा क्यों लगा रही हूँ, ठीक है, याद रखिए। जब आइन कलमा, इसमें ता बा आइन, बा जो है वो आइन कलमा है, सब बताइए बा आइन कलमा है कि नहीं, ता बा आइन इज द रूट वर्ड है, तो बा क्या है, आइन कलमा है ना, आइन कलमा है कि नहीं। ता जो है फा कलमा है, बा जो है वो आइन कलमा है, आइन जो है वो लाम कलमा है ना, है कि नहीं, बताइए, सबको समझ आ रहा है, बा जो है वो आइन कलमा है,
जी फेल के उस पे रख रही है ना, फाइल नाम पे। बिल्कुल फाइल नाम, बस फाइल नाम आपके बिल्कुल जहन में होना चाहिए, ये स्टैंडर्ड डाई है, इस पर हम डिफरेंट रूट वर्ड को रखते हैं, राइट। तो आपको पता है ताबा फा आला, तो अब हम इसको मैच करेंगे, ता जो है फा है, आइन जो है बा है, और फिर नेक्स्ट आइन जो है वो लाम है, ठीक है ना। अब याद रखिए कि मैं इसको इत्तबाउ का क्यों पढ़ रही हूँ, जब आइन कलमा विद फतहा और कसरा कसरा आता है तो हमेशा कसरा के साथ पढ़ा जाता है, ठीक है। अगर आइन कलमे के ऊपर फतहा आ जाए या कसरा आ जाए तो कसरा के साथ पढ़ा जाता है, आइन कलमे के ऊपर दम्मा आ जाए तो हमजतुल वसल पर दम्मा लगाया जाता है, ठीक है। बस इतनी सी बात अगर आपको याद रह गई तो अच्छी बात है, लेकिन मैं इसके अंदर और एक दो पॉइंट है वो आपको बताऊंगी। मैं इत्तबिउ का क्यों पढ़ रही हूँ, अत्तबिउ का, उत्तबिउ ऊ का क्यों नहीं पढ़ रही, वजह ये कि बा जो है जो कि आइन कलमा है उसके ऊपर फतहा या कसरा आ जाए तो कसरा कसरा दी जाती है हमजतुल वसल को, ठीक है, कसरा के साथ पढ़ा जाता है, और अगर दम्मा आ जाए आइन कलमे के ऊपर तो दम्मा दी जाती है। समझ आ गई इतनी सी बात, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए आ जाए फौका बताइए। फा वाकाफ, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। यौमुल कियामा, कियामा बताइए। काफ वाव मीम, काफ वाव मीम, ठीक है। नारुजीउकुम, राजीम आइन, राजीम आइन। फाअहकुमु, हा काफ मीम, हा काफ मीम, बारकल्लाह। आ जाए तख्तलिफून, खालम फा, खालम फा, शाबाश। فأعذبهم عين ذابة، عين زالبة، بالكل الحمد لله. عذابا بوي شديدا، شين دال دال، شين دال دال، ठीक है। في الدنيا دال نون واو، دال نون واو. والآخرة حمزة خارا، حمزة خارا. ناصرين नून स्वादरा, नून स्वादरा, आगे आ जाते हैं। फायुवाफी कर दिया। उजूरहुम, हमजा जीमरा, हमजा जीमरा, बारकल्लाह। युहिब्बु, ला युहिब्बु, हा बाबा, हा बाबा। नतलूहु, ता लाम वाव या ता लाम या, पीछे दो लिखे हैं। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, असल में ये गैर सही अफाल है, इंशाल्लाह अल्लाह ताला मौका दे तो ग्रामर आपको जरूर पढ़ाऊंगी जिंदगी रही। तो उसमें ना ये जो ता लाम वाव भी ठीक है, तला यतलू तिलावतन या तिल, इसका मस्तर इस अंदाज से भी आता है, तला यतलू तिलवन भी मस्तर आता है। तो एनी हो, कहने का मकसद है कि ये जब वाव या हमजा इस तरह अलिफ आता है तो ये रिप्लेस होता रहता है, एनी हो। अच्छा आ जाइए आयाती, तो हो चुका है हकीम भी, ये भी आसान है, जिक्र भी आसान है, बार बार करती हूँ। आदम खलका, तो राब बताइए। मिन तुराबिन, तारबा, तारबा, आ जाइए। मुम अल मुमतरीन, मीम रा या, मीम रा या, हाजाग, हा जीम जीम, हा जीम जीम, ठीक है। जाग, जाग बताइए। जीम जीम एंड जीम हमजा, जीम या हमजा, जीम या हमजा, जी आता ना तो जा बन गया क्योंकि फतहा की दोस्ती। इसको फातिमा, इसको आपको करेक्ट करना था क्योंकि जीम या हमजा भी इसका कहीं कहीं पर है, इसका जीम हमजा या भी कहीं कहीं पर है। नहीं हमजा बताए, असल में ये जी आ था, ठीक है। जा कैसे बन गया, ये जई आ था, तो कैसे ये बना है कि फतहा की दोस्ती अलफ के साथ होती ना तो या रिप्लेस हो गया अलफ से तो जा बन गया, लेकिन असल में ना मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगी, असल में ये ना जाया आ से बना है, जा क्यों बन गया कि या फतहा की दोस्ती जो है वो अलफ के साथ है तो या को हमने फिर अलफ से रिप्लेस कर दिया, ठीक है। या को ड्रॉप किया और लास्ट में हमजा आना चाहिए जहां तक मेरी नॉलेज है, लेकिन मैं फिर भी डबल कंफर्म करूंगी। इसमें ये जया आ से जा बना क्योंकि जीम पे फतह है और फतह हमेशा फ्रेंडशिप करता है अलिफ के साथ, तो या को रिप्लेस करके अलिफ से इंशाल्लाह बदल दिया, ठीक है। तो जीम या हमजा। मीन अल इल्मी हो चुका है, तआलो बताइए। ऐन लाम वाव, ऐन लाम वाव, ठीक है। नदहु बताइए। दाल ऐन वाव, दाल ऐन वाव। अबना अना, बानून या, बानून या, बनी से अब आ जाए। निसाना, नून सीन वाव,
नून सीन वाव बारक अल्लाह फिक नबतहिन सिस्टर फातिमा निसाना करवाना जी जी बोलिए निसाना क्या कह रही है नून सीन या और नून सीन वाव में आपको या नून उसको आपको करेक्ट करवाना था क्योंकि निसियान से निसा भी है नहीं इसका हमने नून सीन हमजा किया हुआ है वो निसियान वाला है वो नून सीन या है जिसका मतलब भूलना है ये औरतों वालों का नीन नून सीन हमजा किया हुआ है चलिए अच्छा ये मैंने ऐप में भी देखा तो उसमें भी ये नून सीन वाव आ रहा था नहीं मैं इसको डबल चेक कर लेती क्योंकि तो बाजू का बाज रूट वर्ड में बल्कि मुझे अभी अफशां का भी क्लियर करना है उन्होंने मैसेज किया था मैंने अभी बिल्कुल देखा उनका मैसेज भी तो आप इसको फिलहाल आप नून सीन हमजा लिखिए ठीक है इमरा देखिए इसकी जो वाहिद है ना वाहिद में जाते इमरातुन है ठीक है इमरातुन इमरातुन का आप क्या लिखते हैं रूट वर्ड मीमरा क्या लिखते हैं मीम रा हमजा शाबाश मीम रा हमजा तो फिर इसकी जमा में भी हमजा आना चाहिए बस इतनी सी रूल है नून सीन हाँ नून सीन हमजा कर दे लेकिन मैं फिर भी इसको डिक्शनरी से कंसल्ट करूंगी ठीक है इसके वाहिद में तैयार है ना ठीक है इंशाल्लाह आ जाइए अनफुसा ना तो आसान सा ये तो आपको आता है नून फासीन नून फासीन नबतही बताइए बा हालाम ठीक है ये ताज जो है ना ये वर्ब है एक खास कैटेगरी ठीक है लानत अल्लाही बताइए लाम आइनून लाम आइनून अच्छा आगे आ जाते हैं कसस अल कससु क़ाफ स्वाद स्वाद क़ाफ स्वाद स्वाद ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल हक वसान फइन तवल्लाउ बताइए वाव लामिया वाव लामिया शाब बिल मुफसिदीन फासिंदार चलिए बारक अल्लाहु फासिंदा अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी तजवीद को देख लेते हैं टाइम इतना तेजी से गुजरता है कि मैं टाइम को देख रही हूँ इंशाल्लाह तजवीद का खोल दीजिए तो मैं सामने से तेजी से आप में से कोई भी एक माइक को वो कर लीजिएगा तो इंशाल्लाह ये तेजी से बता दीजिएगा ठीक है चलिए आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ठीक है व मकरू व मकरल्लाह ठीक है मकरू ये वाओ ये कौन सी मदिया है कोई भी एक खोल ले क्विकली जो तेजी से बता सके इंशाल्लाह वाओ मदिया वाओ मदिया शाबाश कितना काउंट पढ़ेंगे टू काउंट ठीक है व मकरल्लाह लाम जलाला हैवी या लाइट ऐसे पढ़ सकते हैं खैरुल ऐसे पढ़ सकते नहीं जर्क नहीं आना चाहिए लेकिन पूरा लाम के मखरज को टच करना जरूरी है पूरा एग्जैक्टली बिल्कुल सी शेप होता है ना पूरा आपका ना जाके उसके साथ टच करेगा इंशाल्लाह ठीक है खैरुल मारूल पूरा यानी कि अगर हम जल्दी से पढ़ेंगे तो हमारा ना बाउंस हो जाएगा खैरुल रुल रुल नहीं खैरुल माकिरीन रोकेंगे तो कौन सी मद है मद्दुल आरिद लिस्सुकून मद्दुल आरिद लिस्सुकून इज قال आवाज चलती रहेगी ना ये जो है रखावा की सिफत है इंशाल्लाह सिफात आपको किसी दिन बता दूंगी इसमें ना रोकना नहीं है आवाज साउंड इसमें जो आपकी जो साउंड एक होता है ना एयर का ब्लो एक एयर का जिसे कहा जाए लाइक ब्लो होना और एक होता है साउंड का रन करना आवाज का रन करना तो इसमें ना ऐसे नहीं कर सकते इज सॉरी इज ऐसे करके रोक दे नहीं इसमें साउंड यानी इतना लूज लेटर है ना मतलब इसका जो सिफत रखावा है ना इसका मतलब है लूज मतलब ये कि आसान से अल्फाज में कह लीजिए कि मखरज में बहुत स्ट्रॉन्ग इसका जैसे एक होता है ना कि अलाइनमेंट नहीं है कि हम इसको कहें कि जाके रुक के आवाज बंद हो गई नहीं आवाज चल रही है इज़ قال الله फौरन अब इज़ قال यानी जैसे आप बढ़ते ना कलकला के लेटर जैसे आप कहते हैं अब आवाज रुक गई मखरज में जाके है ना तो साउंड जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो आपका कंटिन्यू रनिंग रहेगा ठीक है ना वो नहीं होगा कि आपने इज़ قال ऐसे पढ़ा नहीं ये सही नहीं قال इज़ قال الله अच्छा ठीक है قال कौन सी मद है अलिफ मदिया अलिफ मदिया लामे जलाला हैवी होगा या टू काउंट हो जाएगा ईसा कौन सी मद आ जाएगी ये मदल जायज मुनफसिल मदल जा कितनी काउंट पड़ेंगे फोर काउंट इन्हीं के ऊपर कौन सा गुन्ना है और या कौन सी मदिया है सॉरी किसके ऊपर आप कह रहे हैं इन्नी मुतवफी का इन जी ये अकमल गुन्ना है और इसको टू काउंट पड़ेंगे ठीक है शाबाश मुतवफी का पी का अच्छा मुतवफ या एयर ब्लो होगी आपके हम से मुतवफी का पी पी कौन सा है आपका कौन सी मदिया या मदिया टू काउंट वरा कौन सी मदिया है
अलिफ मदिया वो टू हैवी काउंट पड़ती है या हम ऐसे जी फराफी होगा नहीं और राज हैवी ठीक है हाँ फिउ का इलैया कौन सा रूल आ रहा है यहाँ पे नबर का रूल ठीक है शामिल व मुताहिरु का अब ये हा मिमी हम से एयर ब्लो होनी चाहिए इसको आवाज को रोकना नहीं है मुताहिरु का नहीं मुताहिरु का हवा जो है बाहर की तरफ निकलनी चाहिए ठीक है ना व मुताहिरु का अच्छा यहाँ पे बताइए रॉ को हैवी पढ़ेंगे और तो को हैवी पढ़ेंगे या नहीं जी, तो और रा को हैवी और यहाँ पे भी नबर है ना, हाँ पे नहीं नबर नहीं नबर नहीं नहीं बनेगा। अच्छा नहीं नबर सिस्टर फातिमा सॉरी डिस्टर्ब, पे मुझे मुतवफी का पे भी नबर होगा यहाँ पर नहीं नहीं मुतवफी का। नहीं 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 होगा या और जब वाव लेटर होते हैं ठीक है या वाव इस पे नहीं ठीक ठीक है जी, है या और वाव चलिए जजाक ओके आज जजाक मुताहिरु का मीनल लजीज या मतिया आगे कैफारू वाव मतिया वजा या देखिए यहाँ पे गलती हो सकती है आप लोग में से कोई भी या भी तो काउंट होना चाहिए रू भी तो काउंट होना चाहिए जा भी टू काउंट होना चाहिए तो यहाँ पे एहतियात के साथ पड़ेगा एक के बाद एक मदिया आ रहे हैं ठीक है जाइलुल्लजीना आइन है जी कोई कुछ कह रहे जी जाइलुल्लजी जी टू काउंट होगा जी नत्तबाउ का ठीक है नत्तबाउ टू काउंट पढ़ेंगे वाउ मदिया फाउ क्या है बताइए फाउ वाओलिन ठीक है फाउ का पढ़ तू मैं ऐसे फाउ का फाउ पढ़ू फाउ नहीं पढ़ू जी, फाउ 1.5 काउंट और क्वा हैवी। ठीक है फाउ हाँ फाउ फाउ पर लजी वी शुड बी टू कैफारूगी कौन सी मद आ गई मद्दुल जायज मुनफसिल मनफसल इला ये भी आप मद्दुल तबई या टू काउंट पड़ेगा यौम कियामा अगर रोकेंगे तो हा का साउंड वाजी कीजिएगा यौम यौमिल कियामा ठीक है और अगर कियामा ये जो है ना हाँ हा को ये ता जो है वो हा में बदल जाएंगे ठीक है सुम्मा यहाँ पे कौन सा गुना है अकमल गुना है मारो रॉ हैवी पढ़ेंगे या लाइट पढ़ेंगे अच्छा हैवी जी, हैवी पढ़ते थे मर जी हुकुम नहीं मर रॉ पे बिना आप इसकी सिफत के अंदर है तो मरो जी हुकुम मरो रो ठीक है तो थोड़ा सा इस पे आप इस अंदाज से पढ़िए ना इंशाल्लाह से बात किसी दिन करवा दूंगी तो थोड़ा सा मर जी हुकुम नहीं मरो जी हुकुम मरो जी हुकुम ठीक है ना इस अंदाज से देखिएगा अच्छा मतलब हम अकमल गुन्ना और कामिल गुन्ना में क्या फर्क है? अकमल गुन्ना जो होता है मोस्ट कंप्लीट गुन्ना है और इसमें जब भी नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद जब भी इन पर शाद आ जाए तो ये सबसे हाईएस्ट कैटेगरी गुन्ना होता है इस सेंस में कि जब हम होल्ड करते हैं तो सबसे ज्यादा होल्ड करते हैं और इसमें नून मुशद्दद मीम मुशद्दद और जितने भी यरमलून के हमने पढ़े थे विद गुन्ना वाले ठीक है उसके बाद जो सेकंड कैटेगरी ऑफ द गुन्ना होता है उसकी रैंकिंग यानी जो रैंकिंग का मतलब है टाइमिंग टाइमिंग में फर्क होता है और वो उस कैटेगरी का गुन्ना नहीं होता अपनी लेंथनिंग के एतबार से कौन सा उसमें इख्फा आ जाता है उसमें जो आपने मीम साकिन का पढ़ा था ना इदगाम मीम इख्फा मीम शफवी और इसके अलावा कलाम ये सेकंड कैटेगरी आ जाती है ठीक है ये कामिल गुन्ना कहलाता है बात समझ आ गई चलिए तख्तलिफून हम यहीं पे थे ना या मर हाँ नहीं फअहकुमू में देखिए मीम्स अहकुमू बैनकुम यहाँ पे तो कोई इतना खास रूल नहीं है हा का मेक श्योर कीजिएगा मखरज प्रॉपर और कहीं कहीं पे हा का मखरज सिस्टर फातिमा, ये जो मर्जी और कुम का कुम है हाँ इस पे हमने नाकिस गुना करना है? जी नाकिस बिल्कुल इसको होल्ड नहीं करेंगे लेकिन खूम पूरा वाजे करेंगे लेकिन होल्ड नहीं करेंगे खूम ऐसे नहीं तो खूम नून नाकिस गुन्ना हमारा नून और मीम साकिन होंगे और मीम साकिन पर होता है जब और भी इदगाम का कोई होगा? इदगाम का क्या कह रही है इदगाम के कौन से लेटर्स में हम नाकिस गुन्ना करते हैं? नहीं इदगाम में तो आप इदगाम का तो नहीं करेंगे ना आप कौन सा ओके इदगाम अकमल गुन्ना में आपने लिखवाया था ना, जी वो जो हमने यरमलून वाले एक होता है ना देखिए यमून यमून वाले हाँ वो लेटर तो हैं या वो वाव इदगाम मीम का हाँ नून हो गया। हाँ वो हाँ तो वो अच्छा इदगाम वाले हो गए ना। हाँ वो ओके इदगाम ठीक है है लेकिन वो अकमल गुन्ना है ठीक है लेकिन ये जो है ना बहुत से लोग ऐसे पढ़ जाते हैं मारो जी उकुम कुम ये अदायगी नाकिस की नहीं होगी खून पूरा आपने अदा करना है ठीक है ना आपने पूरा अदा करना है ताकि
उसकी उसकी गुन्ने को वाजे करते हुए पढ़ेंगे, ठीक है। यानी कि आप उसमें मतलब पूरा अपनी, लेकिन इसको होल्ड नहीं करेंगे, इसको पूरा लेकिन नेजल में लेके जाएंगे, खूम पूरा, फिर आप पढ़ेंगे फाहूमू, ठीक है। बई नखूम बई, यहाँ पे या मदी आ गई, या सॉरी या लीन आ गई, मीम साकिन के बाद अगेन फा आ रहा है, तो अब इस यहाँ पे भी नाकस आपका गुन्ना होगा, लेकिन आपको पता है ये भी इजहार मीम शफावी है, ठीक है, तो इसमें गुन्ना नहीं करेंगे। आगे देखिए फीमा, दोनों ये मदारी, इसमें गलती हो सकती है, या मदी अलिफ में, इसको अंडरलाइन कीजिए, आप इसमें किसी एक को कम और एक को ज्यादा कर सकते हैं, कौन तुम इख्फा हो जाएगा, मीम साकिन के बाद अगेन फा आ रहा है, यहाँ पे भी नाकस गुन्ना है और यहाँ पे भी इजहार मीम शफ़ावी है, ठीक है। तख्तलीफून खौहैवी कीजिएगा, तख्तलीफून रोकेंगे तो क्या बन जाएगा, मदुल आरत लसुकून। अम्मा पे अगेन आपको पता है कि ये कौन सा गुन्ना है, अकमल गुन्ना, शाबाश, ये अहम अल्लज़ी कफ़रू बहुत दफा कर चुके, तो मैं इसको स्किप करती हूँ। फातिमा, ये जो अकमल अकमल और कामिल जो है बता रही, तो इसके मायने बता रही, इसके मतलब एक्चुअल इससे होता क्या है, कि जो अभी जैसे अभी आपने कहा कि जैसे अम्मा पे होल्ड का फर्क है, टू होल्ड है अकमल गुन्ना में और कामिल गुन्ना 1.5 होल्ड है। नहीं वो मीनिंग, आई वांट टू नो कि मीनिंग इसकी जी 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 अकमल और कामिल, देखिए रैंकिंग मरातेबल गुन्ना कहलाते हैं। मरातेबल गुन्ना क्या होता है, चार कैटेगरी का होता है, मैंने आपको पहले कई क्लासों में बताया है, अकमल मोस्ट कंप्लीट गुन्ना, कामिल कंप्लीट गुन्ना, नाकिस इनकम्प्लीट और अनकुस बिल्कुल ही इनकम्प्लीट कह लीजिए ना। तो अब आप ये देखिए, कामिल गुन्ना वो गुन्ना होता है जिसमें गुन्ना बेसिकली एक सिफत है जो कि नेजल साउंड जो होता है वो आपकी नेजल कैविटी में बहुत अच्छी तरह रन करना चाहिए। तो फिर हम देखते हैं कि जो मुख्तलिफ गुन्नाज है उसके अंदर मरातब क्यों रखे गए, उसकी वजह यह है कि किसी में हम ज्यादा होल्ड करते हैं, जैसे मीम मुशद्दत नून मुशद्दत, या जो कि इदगाम के रूल है विद गुन्ना के साथ, तो उसमें हमारी जो होल्डिंग है, लेंथनिंग ऑफ जो होल्ड ऑफ द गुन्ना है नेजल कैविटी में जाके जो होल्ड करना है वो अकमल गुन्ना के अंदर सबसे ज्यादा, और उसमें मीम मुशद्दत नून मुशद्दत और यरमलून विद, यानी जो आपने युमिन का वर्ड पढ़ा है, यानी यरमलून विद गुन्ना वाले, ठीक है। सेकंड कैटेगरी जो मैंने आपको बताया कामिल, इसमें भी यानी गुन्ना होगा, आप निजल कैविटी में लेकर जाएंगे लेकिन उसकी वो लेंथनिंग नहीं होगी होल्ड करने की, लेंथनिंग के एतबार से उसकी उसकी जैसे उसमें थोड़ा सा गुन्ना की काउंटिंग में थोड़ा सा उसकी लेंथनिंग में फर्क पड़ जाएगा। तकरीबन मैंने एक रफली कह दिया कि आप उसको जैसे आप इख्फा कहते हैं कौन तुम, अब इसको कौन इतनी देर तक होल्ड नहीं करते, बस आप ऐसे ही पढ़ते हैं फीमा कौन तुम फी ही, लेकिन अगर आप मीम मुशद्दत होते तो आप कैसे पढ़ते हैं फअम्मल्लज़ीना, पूरा उसको नून के नून को जो है इतनी देर तक टू काउंट के करीब एक रफली आपको बता दिया जाता है कि इसको होल्ड किया जाता है। तो होल्ड के एतबार से, लेंथिंग के एतबार से कामिल गुन्ना इतना देर तक होल्ड नहीं किया जाता और उसमें सारे इख्फा के आ जाते हैं या इक़लाब आ जाता है या मीम साकिन के बाद जो बा आता है ना, या इदगाम या सॉरी इक़लाब मीम सॉरी इख्फा मीम शफ़ावी वो आ जाता है और फिर नाकिस गुन्ना होता है, उसमें आप गुन्ना का साउंड आता है लेकिन होल्ड कहीं नहीं है, मरजिउकुम कुम बस ये नहीं कुम, क्योंकि बहुत सारे लोग इसको भी ऐसे नहीं पढ़ते हैं, यूं पढ़ जाते हैं मरजिउकुम कुम, नहीं ये अदा नहीं, कुम पूरा आपने पूरा मीम का साउंड आना चाहिए कुम फअहकुम, ठीक है। तो ये हो जाता है जब भी मीम पे साकिन और इस पे नून पे साकिन हो तो ये बेसिकली नाकिस हो जाता है और जिसको हम इनकम्प्लीट कहते हैं, ठीक है। इसमें कोई होल्ड नहीं है आपका लेकिन आपको पूरा खुम बोलना है और फिर होता है जो जिन पर हरकत आती है जैसे मीम पर हरकत आ जाए कोई भी फतहा दम्मा कसरा या, तो ये हो जाता है अनकुस बिल्कुल इनकम्प्लीट बोलना, लेकिन हमें पता है कि मीम और नून अमूमन नेजल कैविटी से इनका ताल्लुक है, ठीक है ना, इतनी सी बात थी। तो आ जाइए कहाँ तक हमने कर लिया था, फअम्मल लज़ीना है ना, कफरू हम कर चुके थे, फअउअज़्ज़िबुहुम ज़ाल का मखरज काफी लोगों का मैं देख रही हूँ ज़ा की तरफ जा रहा था कि ज़ा अलग है ज़ाल अलग है, अज़्ज़ा अज़्ज़ी अज़्ज़ू ये साउंड नहीं आनी चाहिए, फअउअज़्ज़िबुहुम ज़ी ज़ी ये नहीं आनी चाहिए, ठीक है।
فَأُعَذِّبُهُمْ تو اس میں تھوڑا سا دیکھیے گا عین اور زال کے نیچے کسرہ ہے, ہم میم ساکن کے بعد عین آ رہا ہے, اگین آپ نے ہم پورا پڑھ کے پھر آپ نے جانا ہے ناقص غنہ ہے, عذاب زال ہے نوٹ زا ہے, عذاباً شدیداً یہاں پہ آپ کا اقفا آ جائے گا, لائٹ ہوگا ہیوی نہیں کیے گا, عذاباً شدیداً, اگین آپ کا شدیدی یا مدیہ ہے دن, میں ٹائم دیکھ رہی ہوں ہماری تفسیر ہو جائے, میں بہت تیزی سے کروں گی ٹھیک ہے, آپ لوگ پھر ریکارڈنگ سے سن لیجیے گا, شدیداً پھر دنیا, دنیا کے اندر اگین آپ نے یہ نون جو ہے پورا, بہت سے لوگ ایسے پڑ جاتے ہیں پھر دنیا نہیں دن پورا غنہ دنیا دیکھ لیے, دیکھ رہے ہیں آپ پڑھنا, اگر میں ایسے پڑھتی ہوں دنیا تو یہ صحیح نہیں ہے, دنیا لیکن میں ہولڈ بھی نہیں کر رہی ٹھیک ہے, دنیا والآخرہ را ہیوی کریں گے انشاءاللہ, وما الف مدیا لہم, اب یہ جو غنہ ہے میم ساکن کے بعد میم ادغام میم شفامی یہ موسٹ کمپلیٹ غنہ ہے کیونکہ میم میم کے اندر مرج ہو رہا ہے ٹھیک ہے, لہم یہ ایسے ہولڈ کریں گے, مین اگین دیکھیے مین یہ بھی موسٹ کمپلیٹ غنہ ہے, مین ناصرین ٹھیک ہے, اب جب آپ روکیں گے تو آپ نے مد دولار السکون و انما کر چکے ہیں, یا آمن یہ سب ہم بار بار کرتے رہتے ہیں, وہ عامل و سو سواد ہیوی کرے گا, سولی ہا ہے بھی آپ کو دو کاؤنٹ پڑھنا ہے, فار یو آر فیہم یہ ہم کر چکے ہیں پہلے, اجورہم را ہیوی کیجیے گا, و اللہ لام جلالہ ہیوی رہے گا, لا يحب الظالمين, لا ٹو کاؤنٹ ہوگا, الف مدیہ ہے, يحب الله ٹھیک ہے, الله تو الله ہمیشہ ہیوی رہے گا ٹھیک ہے, الله الی الو یعنی سب بھی نہیں آنی چاہیے نا, یہ بھی تا زال اور سا کا مخرج یہی ہے نا, زبان ٹپ آف دا ٹنگ آپ کے سامنے کے دو دانت پہ نا, اس کے ساتھ ذرا سا باہر آتی ہے نا, ذالک نوٹ ذالک ذالک نتلو نت یہاں پہ ہمس ہو جائے گا, ایئر جو ہے بیسیکلی تا میں نا دونوں کوالٹی پائی جاتی ہے, ایک ہوتا ہے شدہ بھی پایا جاتا ہے اور اس کے اندر ہمس بھی پایا جاتا ہے, تو پہلے شدہ کو ادا کرتے ہیں نت آواز کو بند کیا ساؤنڈ کو پھر ایئر کو بلو کیا ٹھیک ہے, یہ طریقہ ہوتا ہے کہ مخرج جو ہے نا تانگ کا جیسے ہم کہتے ہیں ات, تو ات پہلے یہ جو مخرج ہے نا پہلے اس کو ہم پورا اس کو ویسے ہی پڑھتے ہیں کہ شدہ کی اس کے اندر کوالٹی ہے, پھر ساتھ ہمس بھی کرتے ہیں کہ آپ کی ایئر بلو کرتے ہیں باہر نا ات, تو پھر یہ ہلکی سی ایئر بار میں بعد میں بلو ہوتی, لیکن انشاءاللہ یہ میں آپ کو ڈیٹیل میں کرواؤں گی جب میں صفات کرواؤں گی, ابھی بس میں آپ کو کہہ رہی ہوں نت لو ہو لو کو ٹو کاؤنٹ انشاءاللہ دیکھیے گا, لام واو مدیہ ہے, آگے دیکھتے ہیں آئی لئی یہ آپ کا یالین ہے, من الآیاتی آ یا دونوں ٹو ٹو کاؤنٹ, و ذکری ذک کاف پہ بھی یہی ہوتا ہے کاف, انشاءاللہ یہ بھی شدہ کا لیٹر ہے ساتھ اس میں ہمس بھی ہے, ذکر الحکیم ہا میں دیکھے گا, حکیم نہیں پڑھنا ہے حکیم پڑھنا ہے ٹھیک ہے, ان اگین موسٹ کمپلیٹ غنہ, مسئلہ سی میں یا سا ہے, مسئلہ عیسیٰ ای آئین ہے, آئین کی کسرہ کو واضح کیجیے گا, اللہ یہاں پہ بھی آپ کا اخفا ہو جائے گا, لام جلالہ ہیوی کا مسئلہ آدم آ کو ٹو کاؤنٹ پڑے گا, مد البدل ہے ان شاء اللہ بتانا ہے مجھے آپ کو, خلقہ ہو ٹو کاؤنٹ ہو جائے گا, یہ آپ کا کیا ہو جائے گا, آپ کا کون سا یہ ہو پہ کون بتائے گا, جلدی بتائیے کون سی ہو کی ہے, یہ مد الصلۃ الصغرا, مد الصلۃ الصغرا, مد الصلۃ الصغرا, جی ایک سیکنڈ دیجیے گا یہاں تک یہاں تک پڑھ لیں ٹھیک ہے, ہاں ٹھیک ہے, تو کہاں تک ہم کر رہے تھے, ہاں مد الصلاۃ الصغرا ہو جائے گا, من ترابن یہاں پہ میں ٹھیک ہے, یہ بھی آپ کا اخوا ہو جائے گا, ناٹ ہیوی میں ایسے نہیں, من ترا را ہیوی اور ٹو کاؤنٹ کے ساتھ یہاں پہ آپ کا اگین بین اگین آپ کا اخفا آ جائے گا, قال قاف الف مدیہ لہو اگین آپ کی ٹو کاؤنٹ کیوں, مد الصلاۃ الصغرا کن فیکون اگین آپ کا اخفا آ جائے گا, الحق ہا ہے نوٹ ہا ہا کو ہیوی نہیں کیجیے گا, حق من ربک یہ اگین آپ کا ادغام کامل ادغام ہے وداؤٹ غنہ ہے, فلا لا ٹو کاؤنٹ کم کم تو آپ نے کم کو پورا آپ نے یہ موسٹ کمپلیٹ غنہ ہے, اور انشاءاللہ یہ بھی آپ کا ادغام جسے کہا جائے کامل ہے, من الممترین ممترین میں بھی بہت سے لوگ کر لیتے ہیں اس انداز سے, مم مم نہیں ممترین ممترین مم ٹھیک ہے, پورا آپ نے پڑھنا ہے اور یہ آپ کا ہو جائے گا مد ال آپ کی جو صورت ہے لائک مد العارت ہو گیا نا ممترین تک تھا نا,
सबसे फातिमा, ये जो हम्स होता है तो हमेशा सुकून वाले लेटर्स पे करेंगे, जैसे हम्स की नहीं, हम्स बेसिकली वाजे होता है, वाजे होता है। याद रखिए कि कोई भी क्वालिटी, कोई भी सिफा इंशाल्लाह हम करेंगे, कुछ सिफात ऐसी होती है जो लाजिम होती है और कुछ सिफात ऐसी होती है जो लाजिम नहीं होते। फिर लाजिम के अंदर भी कैटेगरी है, यानी मस्ट है उसके साथ। तो याद रखिए वॉवल साइन हो, दम्मा कसरा फतह, उसके अंदर भी उस सिफत को लाजिम है आना, लेकिन इतनी प्रोमिनेंट नहीं होती। लेकिन जो बहुत बड़े बड़े कुरा हजरात होते हैं अरब के, वो आसानी के साथ पहचान लेते हैं। लेकिन मुझ जैसे हाँ आम लोग शायद इतना जो वॉवल साइन, यानी अगर अगर मीम के अंदर कोई सिफा है तो वो, क्योंकि उनकी लैंग्वेज है, उनको महारत है, तो वो वॉवल साइन के ऊपर भी आपकी पकड़ कर लेते हैं, आपको पकड़ लेते हैं कि आपके यहाँ पे ये सिफा, यानी वो मुतहरिक भी हो अगर तो उसको हम किया जाएगा। बिल्कुल है, बिल्कुल, लेकिन वाजे इतनी नहीं हो पाती। हाँ हाँ, लेकिन जैसे हम जैसे सुकून आ जाता है तो वो हमें वाजे सुनाई दे रही होती है, लेकिन हम जो मुतहरिक अगर हो, जो लेटर है हम्स के, तो उसमें हम उसको हम्स करेंगे, यानी बिल्कुल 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 उस पे वाजे होगी, चाहे वो हम्स हो, चाहे वो जहर हो, चाहे वो रिकाव हो, कोई भी सिफत हो, कोई सी भी सिफत हो, वो होगी। सारी सिफत जो लाजिम है वो लेटर पे, चाहे वो साकिन हो, चाहे वो मुतहरिक हो, वॉवल साइन हो, ऑलवेज होगी। लेकिन आम आदमी या इवन आम कोरा भी नहीं पहचान सकते, वो अरब जिनकी खास लैंग्वेज है और जिनको बहुत महारत है, तो फिर वो इतना ज्यादा पता चलता है। लेकिन इतना ज्यादा वही बात है, जितना ज्यादा आप इन्वॉल्व होते हैं तो फिर आपको अंदाजा होता है, लेकिन साकिन में फिर आसानी से पकड़ आ जाती है कि ये सिफत आ रही है कि नहीं आ रही। ये कि जो जैसे जैसे कामिल आपने कहा, तो इसके मुझे बेसिकली मायने पता करने थे कि कामिल है, अकमल है, तो व्हाट डज इट मीन के मैं आपको ये बता रही हूँ, अकमल सुपरलेटिव डिग्री है, कामिल जो है उसकी नेक्स्ट, जैसे हम कहते हैं ना गुड बैड गुड बेटर बेस्ट, याद है आपको, अगर हम इंग्लिश में ना तो गुड अच्छा ना, बेटर इससे अच्छा और बेस्ट सबसे अच्छा, तो वो बस वो है। तो अकमल सबसे सुपरलेटिव डिग्री है, ठीक है, अकमल यानी सबसे हाईएस्ट है, ठीक है, इसका मतलब कामिल उसके बाद वाला, जैसे आप बेटर करते हैं ना तो वो कैटेगरी, बात समझ आ गई, इस मीनिंग में कह लीजिए। चलिए इंशाल्लाह हो गया हमारा अल्हम्दुलिल्लाह, या नहीं हुआ अल्लाह पर, नहीं हमने कर लिया ना पूरा आया तो नहीं, अभी तो 63 तक किया हमने, 63 तक हो, हमने 63 तक मोस्ट नहीं आता तो कर लिया, नहीं इन्ना हमने मोस्ट कम्प्लीट। फमन हाजा कैसे करेंगे, अच्छा फमन हाजा कैसे करेंगे, नहीं अच्छा अभी हमने यहाँ तक नहीं किया, अच्छा तरीन तक किया है ना। हाजा को देखिए क्विकली मैं बताऊंगी, हाजा आप सबको पता है मद्दुल लाजिम कौन सी है, कलमी या हरफी है, कलमी मुसक्कल, तशद्दुद की वजह से अगर जज़्म होता तो हम कहते हैं कि ये मुखफ्फफ है, लेकिन मुसक्कल क्यों है, शद की वजह से। कितनी काउंटिंग है सब बताइए, हमने इसको बहुत अच्छी तरह से किया हुआ, पूरा हाजा का, ठीक है मर्ज करेंगे, लेकिन हा को पूरा सिक्स काउंट करते हुए जिम के साथ मर्ज करेंगे, ठीक है आ जाइए। फी ही या मदिया मीम बादी इकलाब आ गया, इसमें आपका जो काउंटिंग है थोड़ी रैंकिंग कम होगी, कामिल है इंशाल्लाह। उसके बाद देखिए बादी मा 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 टू काउंट है, जा का मद्दुल वाजिब मुतसल मिन अल इल्मी, लाम पे आप इसको बाउंस नहीं कीजिएगा, इल्मी फ़ाकुल, यहाँ पे भी देखिए लाम को आपने बाउंस नहीं करना, तआलौ वाउलीन हो जाएगा, आ जो है अलिफ मदिया है, नदऊ यहाँ पे देखिए दोनों का मकर आइन और हमजा आ रहा है, तो नदऊ अब देखिए आ दो, इनको पूरा मखरज वाजे होना चाहिए, आइन मिडल ऑफ हलक से, हमजा जिसे कहा जाए हलक का वो हिस्सा जो कि क्लोज टू चेस्ट है, ठीक है ना, अक्सर है ना, तो अब ना ये आपका मद्दुल वाजिब मुत्तसिल है, 4-5 पॉइंट हमने 4 रखा था, ना अलिफ मदिया हमजा है तो ये नहीं कोई पर्दे, अब ना आ ना ना आ नी आ है नॉट आ, ठीक है ना। अब सिस्टर फातिमा ये प्लीज इसका इसी वर्ड का रूट वर्ड एक कंफर्म कर दें, इसमें बा नून या आपने लिखवाया है, बा नून वाओ भी कह सकते हैं, जी जी बा नून वाओ भी कह सकते, ठीक है इंशाल्लाह फिर आपको बता देंगे, ठीक है ना। अब ना अना, ठीक है अब ना अना,
या ना फिर आपका टू काउंट हो जाएगा, वह अबना अकुम बाप अकमल खला है और मदुल वाजिब मुत्तसिल अकुम आपका जो अगेन नाकस गुन्ना हो जाएगा, वनिसा अना मदुल वाजिब मुत्तसिल ना अलिफ मदिया वनिसा अकुम मदुल वाजिब मुत्तसिल कुम पे आपका इख्फा सॉरी नाकस गुन्ना हो जाएगा और इजहार हलाकी ठीक है सॉरी मीम का जो है ना आप करते हैं ना इजहार मीम शाफावी व अनफुसना आपका इख्फा हो जाएगा ना टू काउंट व अनफुसकुम लाइट इख्फा कीजिएगा अ मोटा नहीं कीजिएगा अनफुसकुम यहाँ पे आपका नाकस सॉरी नाकस आपका हो जाएगा गुन्ना सुम्मा ये आपका मुस्कम्प्रीर गुन्ना नब तहिल बापे कलकला हो जाएगा नब तहिल फनज जीम पे भी कलकला नज अल लानत इसमें ना बहुत सारे लोग घोटते हैं ला ये नहीं है ना इसके अंदर तवस्सुत है तो तवस्सुत का मतलब है इसकी रैंकिंग जैसे रिखावा की तरफ नहीं होगी वो लेटर जो कि लूज लेटर्स है मखरज में बहुत कमजोरी से ठहरती आवाज उसमें साउंड रनिंग करती है तो इसके अंदर मुतवस्सत है यानी अब आप इसको ऐसे भी नहीं करेंगे कि झटका पड़ दिया लानतल्लाह ये गलत है हमजा बना दिया या आपने इतना एग्जैजरेट किया लानतल्लाह ये भी गलत है कैसे लानतल ये है बस ये जो है ना कि मैंने इसमें झटका भी नहीं दिया और मैंने उसको रिखावा तवस्सुत किया ना ही इसके अंदर शिद्दा है ना ही रिखावा बल्कि इन बिटवीन है शिद्दा क्या होगा जब मैं इसको ऐसे पढ़ दूं लानतल्लाह ये शिद्दा है क्यों क्योंकि मैंने आवाज को स्टॉप कर दिया मखरज में बस ये खत्म हो गई ये शिद्दा थी या मैं इसको रिकावा कर दूं लानतल ये क्या मैंने अब वो आवाज चली रही है ये भी नहीं है क्या तवस्सुत है तो कैसे पढ़ेंगे लानतल्लाही तो अब आप देखिए ना झटका मैंने दिया कि आवाज स्टॉप कर दी और ना ही मैंने इतना ज्यादा इसको टाइम दिया कि वो रिखावा की आवाज चल रही है नहीं मैंने इसको मुतवस्सत बनाया तवस्सत के दरमियान रख के नेक्स्ट लेटर को पकड़ लिया ठीक है ये अंदाज है इसको आइन को समझने का और साथ साथ मैं आपको सिफात भी बताती जा रही हूँ ठीक है इंशाल्लाह लानतल्लाही सॉरी ता नहीं पड़ेगा ता तल्लाही ठीक है लाम जलाल है भी आलल काजीबीन लाम को आपने बाउंस नहीं करना काजी जाल है नॉट जी है जी जी अज़ा तो अब इसमें आप रोकेंगे तो इंशाल्लाह टाइम देखिए 10:30 हो रहे हैं मुझे लग रहा है आज क्या यही हो पाएगी रोकेंगे हाजा हा और जाटू कौन लहू अल कससु दोनों काफ स्वाद स्वाद सब हैवी हैं अल हक रोकेंगे तो यहाँ पे आप कलकला करेंगे अल हक ठीक है तो ये इसको आपने हक थोड़ा सा जमाओं के साथ पढ़ेंगे जैसे तब्बत यदा अरी लहरी व तब इसी तरह हक ओ, इसी तरह से क्यों ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कलकला है वमा जब शत के साथ आता और आप रोक रहे हैं वमा अलिफ मदिया मिन इलाहिन आपका इजहार हलकी है इल्लाल्लाह जब रोकेंगे तो हा को साउंड को वाज़े कीजिएगा और इलाम जलाला है भी व इन अल्लाह मोस्ट कम्प्लीट को ना लाम जलाला है भी लहुवल अजीजुल हकीम तो आइन और जा का देखेगा और हकीम में हा को देखिए रोकेंगे मदुलार सुकून व इन तवल्लव ये इख्फा हो जाएगा तवल्लव वाउलीन हो जाएगा फ़ाइन्ना आपने मोस्ट कम्प्लीट गुन्ना है ठीक है इन अल्लाह लाम जलाला है भी अलीमुम तो ये आपका आ जाएगा इदगा सॉरी इकलाम ठीक है इकलाम हो जाएगा तो इसमें भी आप गुन्ना करेंगे ना ना अकमल सॉरी कामिल गुन्ना फिर बिल मुफसिदीन पे रोकेंगे तो मदल आदत लसकून चलिए इंशाल्लाह दुआ की तरफ मूव ऑन हो जाएंगे इंशाल्लाह आपने अपने अपने भेजने इस दफा थोड़ी ज्यादा गलती आ रही थी आप लोग ने लेसन या तो प्रैक्टिस नहीं किया था या मुझे लग रहा था कि थोड़ी ज्यादा गलती आ रही है तो जब लगे ना आप लोग अपने बडीज के साथ जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा प्लीज आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ क्योंकि आपका अच्छा हो रहा है तो फिर एकदम से आज लास्ट कल मुझे काफी टाइम लगा तो मैं देख रही थी कि मिस्टेक ना थोड़े से वर्ड्स भी थोड़ा डिफरेंट थे हम रोजमर्रा जो वर्ड इस्तेमाल जैसे कुरान मजीद में पढ़ते ना तो ये कम अंदाज में इस्तेमाल होते हैं ये वर्ड्स ठीक है चलिए इंशाल्लाह दुआ की तरफ चलते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम दुआ नंबर 12 करेंगे वयाक नस्तईन मेरे पास पेज नंबर 58 है ठीक है सबने निकाल लिया अल्लाहुम्मा ए अल्लाह रहमतक तेरी रहमत अर्जू मैं उम्मीदवार हूँ या मैं उम्मीद रखता हूँ फला तो नहीं तकिलनी यानी मुराद होता तकिलनी हवाले करना तू मुझे इला तरफ नफ्सी मेरे नफ्स के तरफ आई नहीं कहते आंख झपकने की हद तक यानी मुराद है कि लम्हे भर भी यानी एक लम्हा भी नहीं वह असली और इसलाह कर ली मेरे लिए शानी कुल्लहू यानी मेरे हर मामले की शानी हाल शान कहते ना किसी भी शान में किसी भी हालत में कुल्लहू हर एक
यानी हर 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 हालत में, ला नहीं इला कोई इला इला मगर अंता तो ही। तो अब इंशाल्लाह इसको देखते हैं, इंशाल्लाह फिर आप इसको पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आईन وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت ठीक है। तो अब इसका तर्जुमा क्या, ए अल्लाह मैं तेरी रहमत का उम्मीदवार हूँ, बस एक लम्हे के लिए भी मुझे मेरे नफ्स के हवाले ना कर और मेरे सब हालात संवार दे, क्यों क्योंकि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। और ये इतनी प्रोडक्टिव दुआ है। आप देखिए कि दो ही चीज़ हमारे दुश्मन है, एक शैतान और एक हमारा अपना नफ्स, वो नफ्स जो कि अम्मारा है, इंसान को बुराई की तरफ रागिब करता है, बुराई में इंडल्ज होता है। देखिए दो तरह के लोग होते हैं, कुछ होते हैं जिनकी तबीयत में नेकी की रुझान ज़्यादा होता है, कुछ ऐसे होते हैं जो कि तरह बुराई की तरफ ज्यादा माइल होते हैं। और हम में से हर कोई अपने नफ्स को अच्छी तरह जानता है ना, तो आप चेक कीजिए आपका नफ्स कैसा है। अगर आपका नफ्स बुराई में जल्दी इन्वॉल्व हो जाता है तो इसका मतलब है अभी इस पर काम करने की जरूरत है, क्योंकि हमें अपने नफ्स को तो टेम्प्ट करना है, मुराद इसको ठीक करना है। अल्लाह ताला ने हर एक को मुख्तलिफ कमजोरियों के साथ पैदा किया है ना, इंसानों के अंदर मुख्तलिफ लूप्स होल्स हैं, बहुत कमजोरियां हैं, कोई कोई किसी हालात के कोई किसी लिहाज से कमजोर है, कोई किसी लिहाज से कमजोर है। तो ऐसे मौके पर अपने नफ्स को देखिए, अगर बुराई में ज्यादा चले जाते हैं तो अल्लाह से दुआ कीजिए मेरे नफ्स का तज़किया कर दे, क्योंकि قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها ना, वही कामयाब होगा जिसने अपने नफ्स का तज़किया कर लिया। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने नफ्स का तज़किया करेंगे तो इंशाल्लाह ये होगा कि आप अपने नफ्स के बहकावे में नहीं आएंगे। इसीलिए बहुत प्रोडक्टिव दुआ है कि मुझे मेरे नफ्स के हवाले ना करना, क्योंकि नफ्स तो है ही है ना। आपको याद है सूरह यूसुफ में भी जिसे कहा जाए यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया था ना कि नफ्स तो बुराई का हुक्म देता ही है, तो हम में से कौन है जो अपने नफ्स को टेम्प्ट करके बुराई से रुक जाए ना। तो अल्लाह ताला से दिल की गहराई से दुआ मांगेंगे और इस दुआ को पढ़ेंगे, ठीक आप सब भी पढ़िएगा इंशाल्लाह। اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت ठीक है इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमारे नफ्स के हवाले हमें एक लम्हे के लिए भी ना कर और हमारे सारे काम को सारे मामलात को सारी हालतों को दुरुस्त कर दे, आमीन। चलिए इंशाल्लाह तफसीर की तरफ चलेंगे जो कि बहुत कम टाइम है। अल्लाह ताला से वक्त की बरकत की दुआ करते हैं, मुख्तसर सी तफसीर करवा। ये भी मुझे बताया था कि ये हमारी शायद हॉलीडे से पहले लास्ट क्लास है आज। हाँ अच्छा, हाँ हाँ हाँ, क्योंकि अब इस फ्राइडे से छुट्टियाँ शुरू हो रही है। तो ये है कि अगर तस्वीर हमारी मुकम्मल नहीं होती है तो आप हमें रिकॉर्डिंग भी कर सकती हैं, तो हम सुन सकते हैं उसे। हाँ ये बात इंशाल्लाह, क्योंकि हमारे पास टाइम होगा, छुट्टियां होंगी, हम दोबारा तस्वीर को कंटिन्यू सुन सकते हैं। ठीक है इंशाल्लाह, फिर हम डेट अपने ग्रुप में मेंशन कर देंगे कब तक आपकी छुट्टी। चलिए इंशाल्लाह। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كر الله والله خير الماكرين اور انہوں نے خفیہ تدبیر کی اور اللہ نے بھی انہوں نے چالیں چلی اور اللہ تعالی نے خفیہ تدبیر کی اور اللہ تعالی سب خفیہ تدبیر کرنے والوں میں سے بہتر ہے۔ اب یہ دیکھیں وما کر اللہ انہوں نے خفیہ تدبیر کی انہوں نے خفیہ تدبیر کی جو کہ کیا کہتے ہیں عیسی علیہ السلام کو بیسیکلی کیا مارنا چاہتے تھے نا عیسی علیہ السلام کو ایز اے رسول کے طور پر ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہتے تھے تو اب کیا ہوا کہ انہوں نے پلاننگ کی کس کو عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے کی نا بیسیکلی قتل کرنے کی نا تو وہ چالی چل رہے تھے اور اللہ تعالیٰ بھی بہترین جسے کہا جائے تدبیر کرنے والا ہے نا تو اللہ تعالیٰ بھی بہترین تدبیر کرنے والا تو اسی چیز کے بارے میں بتایا جا رہا ہے آگے بتایا جا رہا ہے کہ ہوا یہ تھا کہ یہودی عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانا چاہتے تھے اور اس کے لیے انہوں نے ان پر بہت طرح کے الزام لگائے نا اور آپ دیکھیے کہ انہوں نے سوچا کہ لائک کسی طرح ان کا خاتمہ ہی تمام کر دیا جائے تاکہ یہ نہ رہے اور ہمیں ان کی لائی ہوئی شریعت کو جسے کہا جائے ماننا ہی نہ پڑے۔ لیکن اصل بات کیا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین ہے۔ دیکھیے یہاں پہ جو مکر ہوئے نا مکر جیسے ہمارے یہاں کہتے ہیں پلاٹنگ کرنا نا یعنی چھپی ہوئی
स्कीम के लिए वर्ड आते हैं ना, जैसे किसी के खिलाफ छुप के तदबीर करना, और यही कर रहे थे ये छुप छुप के ना, जिसे कहा जाए ईसा अलैहि सलाम के खिलाफ, क्योंकि ईसा अलैहि सलाम को मारना नहीं चाहते थे, उनको एज अ रसूल की हैसियत से एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे, क्योंकि इन्होंने तौरात की जितनी भी जो भी किताब मूसा अलैहि सलाम ने कराई थी उसमें तरमीम कर दी थी ना, उसमें चेंजेस कर दी थी, और ईसा अलैहि सलाम तो आए इसीलिए थे ना कि उन चीजों को जो बनी इसराइल ने अपने ऊपर खुद से हराम कर दी उनको ठीक कर दे ना, तो ये मुजात को देख कर ना बेसिकली ये मानना नहीं चाहते थे, और ये किसी अंदाज से भी इनको एज अ कहते थे कि बेसिकली कभी जादूगर कहते कभी कुछ कहते ना, इसी अंदाज से आपको बेसिकली आपको मानना नहीं चाहते थे, तो आपके खिलाफ साजिश शुरू कर दी और बता दिया कि अल्लाह बेहतरीन है, यानी ये जो चालें चल रहे हैं और ईसा अलैहि सलाम को सूली पर चढ़ाने की, तो अल्लाह ताला तो बेहतरीन है अपनी तदबीर करने वालों में से। इस कौल अल्लाह या ईसा इन्नी मुतवफ़ीका व राफ़िउका इलैया व मुतहिरुका मिनल लज़ीना कफ़रू, अब अल्लाह ताला यही फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला, अच्छा यहाँ पे थोड़ी सी बात देख लीजिए कि अल्लाह ताला बेहतरीन तदबीर कैसे करता है, वो अपने औलिया की हिफाजत करके और उनके दुश्मनों को हलाक करके, ये होता है अल्लाह सुबहान व तआला की तदबीर। फिर कहा जा रहा है कि जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए ईसा यकीनन मैं तुझे कब्ज करने वाला हूँ, मैं तुझे बेसिकली उठाने वाला हूँ, मैं तुझे लाइक पूरा पूरा लेने वाला हूँ, और वबा राफ़िऊ का, और मैं तुझे अपनी जाने बैठाने वाला हूँ, और उन लोगों से जिन्होंने कुफर किया तुझे पाक करने वाला हूँ, और जिन लोगों ने तेरी पैर की उन्हें कयामत के दिन तक उन लोगों पर गालिब करने वाला हूँ जिन्होंने कुफर किया, फिर मेरी तरफ तुम सबकी वापसी है, सुम्मा इलैया मरजिउकुम फअहकुमु बैनकुम फीमा कुंतुम फीही तख्तलिफून, मैं तो यानी जब तुम्हारी वापसी मेरे पास है तो मैं तुम्हारे दरमियान उन बातों का फैसला करूंगा जिसमें तुम इख्तलाफ करते हो। मुतवफ़ी से मुराद क्या होता है, पूरा पूरा लेने वाला। आप देखिए ना कि बेसिकली जैसे ये वर्ड जो है ना, इसका अगर रूट वर्ड देखें फौत करने वाला, यानी पूरा पूरा ले लेना। ये मौत को भी क्या कहा जाता है, मौत भी एक तरह से नींद क्या एक तरह से मौत की बहन है ना, यानी नींद के अंदर जब आप सोते हैं तो आप फौत नहीं होते, लेकिन उसमें बेसिकली क्या होता है, आपका शऊर चला जाता है, ऐसा ही होता है ना, शऊर चला जाता है। तो जो रसूलों के दुश्मन है ना, उन्होंने चाहा क्या कि वो आपको मार दें, यानी मुराद है कि बेसिकली क्या कि ईसा अलैहि सलाम की जान को ले लें। तो अल्लाह ताला ने बेहतरीन अंदाज से प्लानिंग की, क्योंकि वो चाहते थे कि आपको सूली पर चढ़ाकर आपको ख़त्म कर दिया जाए ताकि बात ही ख़त्म हो जाए। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, आपको पूरा पूरा ले लिया, अल्लाह ताला ने आपको यहूदियों की साजिश से बचा कर आसमान पर पूरा पूरा उठा लिया। एक होता ना जब हम मौत के लिए कभी जब ये वर्ड आता है तो मौत के लिए जब ये वर्ड आता है तो आप ये देखिए कि उसमें हमारा जिस्म रूह जिस्म रहता है लेकिन रूह चली जाती है ना, और फिर हम जिस्म को दफना के आ जाते हैं, राइट। लेकिन जो मुतवफ़ी है ना, इसका मतलब होता है पूरा पूरा, यानी कि मुराद है कि जिस्म और रूह दोनों के साथ उठाना, ठीक है ना। अगर अल्लाह अगर यहाँ पे कोई इसका तर्जुमा कर दे कि फौत करने वाला, बहुत से लोग जैसे आपको जैसे जिनके पास नॉलेज नहीं होगा ना, तो वो ये कहेंगे देखो यहाँ पे तो फौत करने वाला, यानी अल्लाह ताला ने नॉर्मल जैसे नॉर्मल उनको हम फौत होते हैं उनको फौत कर दिया, नहीं। यहाँ पे अल्लाह सुबहाना व ताला ने जो इस वर्ड को जब हम देखते हैं तो इसका मतलब होता है जिस्म और रूह दोनों के साथ उठा लेना, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फौत के लिए अल मौता का वर्ड इस्तेमाल किया ना, कि तुमको जो है वाहज़िरकुमुल्लाह, नहीं मौता का वर्ड आता है कई जगह पर आता है ना, तो वो होता है कि आपको बेसिकली फौत कर देना। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने फौत के बजाय मुतवफ़ी का वर्ड इस्तेमाल किया, ठीक है। तो मुतवफ़ी का मतलब क्या है कि वो पूरा पूरा ले लेना, जिस्म और रूह दोनों के साथ उठा लेना, ठीक है। यहाँ पे हम इसका ट्रांसलेशन इसीलिए ये करते हैं कि मैं फौत करने वाला ट्रांसलेशन सही नहीं होगा, योगा मैं पूरा पूरा लेने वाला हूँ तुझको, वराफ़ी का और मैं उठा लेने वाला हूँ तुझको, मुराद है कि मैं पूरा, यहाँ पे देखिए मुतवफ़ी से ही पता चल रहा है कि पूरा पूरा लेना, लेकिन मजीद अल्लाह ताला ने बताया कि मैं उठा लेने वाला हूँ, राफा, ठीक है, यानी मैं तुझको पूरा पूरा ऊपर ले लेने वाला हूँ, यानी जैसे मैं रूह के साथ इलैया क्या इलैया
اپنی طرف, مراد ہے کہ اپنی طرف. تو اللہ تعالیٰ نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اپنی طرف اٹھایا اور کسی اور شخص پر ان کی مشابہت ڈال دی, کیونکہ یہودی پوری پلاننگ کر رہے تھے, انہوں نے پورا آپ کے خلاف جیسے آپ کے اوپر حملہ کرنا چاہا. تو اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو بالکل عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کا بنا دیا. یہ روایات آتی ہیں بنی اسرائیل کے اندر, لیکن میں اس کو بھی کوٹ نہیں کر رہی ہوں, سمپل الفاظ میں بتا رہی ہوں. جب یہود آپ کو مارنے کے لیے آئے عیسیٰ علیہ السلام کو, تو انہوں نے کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو تو پورا بستر سے اٹھا لیا, لیکن ان کی جگہ جسے کہا جائے, آپ نے پڑھا تھا نا من انصاری اللہ, تو ان کی جگہ کسی اور شخص کو ان کا ہم شکل بنا دیا. پھر وہ تو سمجھے کہ شاید یہی عیسیٰ علیہ السلام ہے, کیونکہ ان کی شکل تھی, تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ان کو پکڑ کر سلیب پر چڑھا کر ان کو قتل کر دیا, جبکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے نہیں, انہوں نے ایسا نہیں کیا ہے. اور ان کے خیال میں تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نے سلیب پر چڑھا کر ان کو جسے کاجا شہید کر دیا, حالانکہ یہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ واضح فرماتے ہیں سورہ النساء کے اندر, وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, حالانکہ انہوں نے نہ اس کو قتل کیا ہے اور نہ سولی دی, بلکہ اس کی شبی بنا دی گئی. مراد ہے کہ جو شبی کی شکل میں جس کو قتل کیا, وہ دراصل عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے. وہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے. اس کو رکھ دیجیے بیٹا. تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو کیوں بلا لیا تھا, وجہ کیا تھی؟ کیونکہ بنی اسرائیل عیسیٰ علیہ السلام کی, اسپیشلی یہود کے حوالے سے بات ہو رہی, کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو قبول نہیں کرنا چاہتے تھے. ٹھیک ہے, ایون انہوں نے یہ تک کیا کہ جو عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے یحییٰ علیہ السلام 6 مہینہ پہلے پیدا ہوئے تھے, ان کو, وہ بھی آپ کو پتہ ہے نبی تھے, تو ان کو جسے کہا جا, ان کا سر جو ہے ایک رقاصہ کی فرمائش پر کاٹ ڈالا. یعنی اتنے دشمن تھے انبیاء کے. پھر آپ دیکھیں کہ یہ بھی تھا کہ جو بنی اسرائیل کے جو علماء تھے, فقہا تھے نا, وہ بیسیکلی چونکہ دین تو بدل چکے تھے, انہوں نے اپنی مرضی سے چینجز کر بھی تو آپ اس کو نہیں کیجیے سازش کر دی تھی, اپنی مرضی سے چینجز کی تھی. تو آپ یہ دیکھیے انہوں نے کیا پلاننگ کی کہ بنی اسرائیل کی علماء اور فقہا نے, کہ عیسیٰ علیہ السلام کو چاہا کہ وہ روم کے پاس گئے, جو رومن امپائرز ہوتے ہیں ان کے پاس گئے اور ان سے درخواست کی ان کے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, کہ ان کو بیسیکلی سزائے موت دی جائے. آپ دیکھیے کیسے کیسے یہ جاتے تھے اور کیسے عیسیٰ علیہ السلام کے در پر آ گئے تھے, کہ وہ پوری مطلب ان کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ ان کو سزائے موت دلانے کی کوشش کی نا, لیکن انہوں نے نہیں کیا. تو اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف, سوری عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف جو بھی بنی اسرائیل کوشش کر رہے تھے, تو بتا دیا یہ سب جو انہوں نے اتنی کوششیں کی, اتنی مکر چلی, لیکن اللہ تعالیٰ نے کتنی اچھی تدبیر کی کہ اپنے نبی کو عیسیٰ علیہ السلام کو پورا کا پورا اٹھا لیا, جسم اور روح دونوں کے ساتھ اپنے پاس واپس بلا لیا. اور یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ کیسے اپنے انبیاء کی مدد کرتا ہے. ہر ہم میں سے ہر وہ تو سچا ہے, اپنی دین پر قائم ہے, اللہ تعالیٰ اسی طرح ایسے لوگوں کی مدد فرماتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے کیسے یہودیوں کی جسے کہا جائے چالوں سے, بنی اسرائیل کی چالوں سے کیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا. اصل میں یہ کیوں کر رہے تھے؟ یہ اس لیے کر رہے تھے کہ بنی اسرائیل میں اسپیشلی ان کا عقیدہ آخرت خراب ہو گیا تھا. ان کا بس یہ خیال تھا کہ ہم جو چیز چاہیں کریں, ہماری پکڑ نہیں ہو رہی. یہ آپ کو یاد ہے ہم نے شروع کیا سورہ بقرہ میں پڑھا تھا نا, اگر ہمیں آگ چھوئے کی بھی تو گنتی کے مطلب چند دن نا, اور پھر ہم نکل جائیں گے. تو ان کا عقیدہ آخرت ہی بگڑ گیا تھا, اسی لیے انہوں نے جسے کہا تھا عیسیٰ علیہ السلام, انبیاء تو آتے ہی ان کے آخرت کی یاد دہانی کے لیے, لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے, اسی لیے انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کیا اور اپنی منمانی کی, اور جیسے چاہا عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے کی کوشش کی نا. تو اسی کی طرف اشارہ ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے, جیسے ان کی پیدائش معجزانہ ہے کہ کیسے بن باپ کے پیدا ہوئے, اسی طرح اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر ان کو آسمان کی طرف اٹھا لیا, اور جو کہ بالکل قرآن کی آیات اس بات پر بالکل دلیل ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام دیکھیں نا, یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کرشمہ ہے نا, کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا, اور اس کی دیکھیں کتنی معجزانہ طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی. کیسے یہود ان کو قتل کرنے کے در پیر تھے, ان کو سولی پر چڑھانے کے در پیر پر تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے کیسے اس عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا کر کسی اور کو اس کی شکل میں, جی آپ تو آپ اس کو دیکھیے گا کہ ہاں آپ اس کو دیکھیے گا کہ
اپنی جانب اٹھانے والا ہو نا, تو پھر اسی طرح دیکھیے وہ رافی اکاوڑ ڈا رہا ہے نا, اور عیسیٰ یہاں پہ اپنی جانب اٹھانے والا ہو, یعنی مراد ہے کہ ان کے دشمنوں سے بیسیکلی اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیں گے. اور ان کے دشمن دیکھیں نا کیا سمجھ دیں گے, ہم نے ان کو قتل کر دیا, ہم نے ان کو شہید کر دیا, وہ جسے کہا جائے اب سولی پر چڑھ گئے, اب ہم جو چاہیں کریں. لیکن اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وان الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم الا تبع الظن وما قتلوه يقينا يقينا. حالانکہ انہوں نے نہ اسے قتل کیا نہ اسے سولی چڑھایا بلکہ ان کے لیے شبی بنا دی گئی, اور بلا شبہ جن لوگوں نے اس میں اختلاف کیا یقیناً وہ اس کے بارے میں شک میں ہے, اس کے بارے میں جی گمان کا پیچھا کرنے کے سوا علم نہیں, اور انہوں نے یقیناً اسے قتل نہیں کیا. قرآن مجید سورہ النساء 157 آیت واضح بتا رہی کہ انہوں نے اس کو قتل نہیں کیا, اور اللہ تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو اختلاف کرنے والے ہیں نا کہ تو خود ہی شک میں ہیں. تو اس آیت سے اللہ تعالیٰ کا مخلوق سے اوپر ہونا اور عرش پر حقیقتاً مستوی ہونا بھی ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے نا, اور یہی اہل سنت کا عقیدہ ہے اور وہ اسی پر ایمان لاتے ہیں. اب یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ آسمان پر اٹھا لیا, اور اس کے بارے میں پتہ نہیں کتنی متواتر روایات آتی ہیں, یعنی متواتر وہ یعنی 100 سے زیادہ احادیث ہے جو مسیح علیہ السلام کے بارے میں نا, عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, مسیح آپ کا لقب تھا نا کہ آپ دوبارہ قرب قیامت کے زمانے میں دوبارہ آپ کا نزول ہوگا, عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے, عیسیٰ علیہ السلام مسیح دجال کو قتل کریں گے, صلیب کو توڑ ڈالیں گے, اور سجدہ صرف ایک اللہ کے لیے ہو جائے گا. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا انا عیسیٰ لیسا یمتو و انہ راجعون الیکم, یقیناً عیسیٰ علیہ السلام نے وفات نہیں پائی, یقیناً وہ تمہاری طرف واپس لوٹیں گے. بخاری مسلم کی روایت میں بھی آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے دن آسمان سے اتریں گے, صلیب کو توڑ دیں گے, خنزیر کو قتل کریں گے, اور جزیہ قبول نہیں کریں گے, ان کے نزدیک یا تو اسلام ہوگا یا قتل. وہ شریعت اسلامی کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلہ کریں گے, اور مسلمان ان کے مددگار اور ان کے پیروکار ہوں گے. تو کیا بات سمجھ جائیں کہ اب اس کے بعد جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو صرف مسلمان, کوئی جزیہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے, کوئی بھی جو کہ نان مسلم ہے اسلامک ملک میں رہنا چاہتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے, جزیہ دیتا ہے, اور تاکہ اس جو اسلامک حکومت ہے وہ اس کے مال اور جان کی حفاظت کرے. جیسے ہم الحمدللہ زکوٰۃ دیتے ہیں نا, ہم زکوٰۃ کیوں دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. تو جو نان مسلم کسی اسلامک ملک میں رہتا ہے تو اس کو اپنی جان اور حفاظت کے لیے اس حکومت وقت کو جزیہ دینا پڑتا ہے. تو کہا جا رہا ہے ایسا کچھ نہیں لیا جائے گا, اس وقت یا تو اسلام لانا ہوگا یا پھر قتل, تیسرا کوئی آپشن نہیں کہ جزیہ دے کر وہ اس ملک میں رہ سکیں پیسے دے کے, ایسا کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, یہ بھی روایت آتی ہے. تو یہ ساری چیزیں بیسیکلی کیا بتایا جا رہا ہے آگے, وہ مطہرک من الذین کفروا, اور تجھے پاک کرنے والا ہوں ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا, یعنی مراد کیا ہے, ان الزامات سے پاک کرنے والا ہوں جو یہود نے عیسیٰ علیہ السلام پر عائد کیے. اللہ تعالیٰ نے ان کی پاکیزگی ساری دنیا کے سامنے پیش کر دی اس کتاب کی شکل میں. اب دیکھیں نا, اس سے مراد یہ بھی ہے کہ یہود و نصارہ, مجوسیوں اور آپ کی قوم کے ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا, آپ کو ان سے پاک کرنے والوں, یعنی آپ اگر وہ کفر کر رہے ہیں, وہ مجوسی بن رہے ہیں, وہ کچھ بن رہے ہیں, تو آپ کو ان سے پاک کرنے والوں, یعنی آپ بیسیکلی ان سے بری ہیں کیونکہ آپ نے تو پیغام پہنچا دیا نا. تو بات یہ کہ جو بھی الزامات لگے کسی بھی دائی دین پر, اللہ تعالیٰ کی جب مدد آتی ہے, جب انسان اخلاص کے ساتھ اپنے کام کو جاری رکھتا ہے. آپ دیکھیں نا کتنے انبیاء ہیں, کیا کیا ان انبیاء پر ظلم ہوئے, ان کو کتنے انبیاء کو قتل کیا بنی اسرائیل نے, کتنا کچھ الزامات لگائے, اور وجہ وہی ہے کہ عقیدہ آخرت نا. وجہ اسی لیے کہا وجائل الذین تبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ, اور جن لوگوں نے تیری پیروی کی انہیں قیامت کے دن تک ان لوگوں پر غالب کرنے والا ہوں جنہوں نے کفر کیا. مراد کیا ہے کہ یہاں پہ کہا عیسیٰ علیہ السلام کی صحیح معنوں میں جو پیروی کرنے والے کون ہیں, وہ صرف مسلمان ہیں, اور اگر صرف ماننے والے ہوں تو وہ صرف عیسائی ہیں اور مسلمان ہیں. ٹھیک ہے, یعنی مانتے تو ہیں لیکن پیروی دراصل جو کرتے ہیں, فالو جو کرتے ہیں وہ مسلمان ہی ہیں. تو یہاں پہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ جو آپ کی پیروی نہیں کرے گا تو وہ بیسیکلی کفر کرنے والا ہے.
तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यहाँ पे इसी बात की तरफ मेंशन किया जा रहा है कि जिन लोगों ने तेरी पैरवी की उन्हें कयामत के दिन तक उन लोगों पर गालिब करने वाला हूँ जिन्होंने कुफर किया। मुराद जिन्होंने कुफर किया मुराद है कि जिन्होंने पैरवी नहीं की वो सिर्फ मानने वाले। देखिए पैरवी क्या होती है, इत्तबा क्या होती है, कि ना सिर्फ हुक्म को माना बस बल्कि उस पर अमल भी करना है ना। तो अब यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि कयामत के दिन पता चलेगा, आखिरत का मामला है ना, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उसी के मुताबिक होगा जो अल्लाह ताला ने बता दिया कि ये दुनियावी मामला नहीं है बल्कि ये आखिरत के दिन अल्लाह ताला बता देंगे जिन्होंने कुफर किया, जिन्होंने पैरवी नहीं की ईसा अलैहिस्सलाम की। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं सुम्मा इलैया मर्जिउकुम, फिर वो मेरी तरफ तुम सब की वापसी है, तो मैं तुम्हारे दरमियान उन बातों का फैसला करूंगा जिसमें तुम इख्तलाफ किया करते थे। बहुत अहम बात है ना कि हम सबको अल्लाह की तरफ लौटना है और उसकी तरफ लौटेंगे और उसकी तरफ लौटने से हमें से किसी को भी छुटकारा नहीं, हमें से कोई नहीं कि जो उससे भाग सके, कोई रास्ता नहीं है ना। तो फिर अल्लाह ताला उस दिन उन बातों का फैसला फरमा देंगे जिसमें आज दुनिया में लोग इख्तलाफ कर रहे हैं। लोगों के दरमियान इख्तलाफात का फैसला अल्लाह ताला ही ने करना है और इसका फैसला किसी के खुद साख्ता अकीदे के मुताबिक नहीं होगा कि मैं यहूदी रहा, मैं ये रहा, मैं मजूसी रहा, तो उसके मुताबिक नहीं। एक एक जिसे कहा जाए एक अकीदा, अकीदा तौहीद के मुताबिक फैसला कर दिया जाएगा। जिन्होंने अंबिया को माना, मानने के साथ इत्तबा कि वो कामयाब हो जाएंगे, और जिन्होंने उनके खिलाफ लाई हुई शरीयत के खिलाफ अमल किया, उनके उनकी शरीयत के खिलाफ लाई हुई शरीयत के खिलाफ अमल किया, तो फिर बात देखिए कि अल्लाह ताला कल फैसला करने के लिए काफी है। अल्लाह ताला हम सबको बचा के रखे। इसीलिए कहा जा रहा है फअम्मल लजीना कफरू, मजीद बता दिया कि जिन लोगों ने कुफर किया फअज़ीबुहुम अज़ाबन शदीदन फिद दुनिया वल आखिरा, हम उन्हें क्या करेंगे दुनिया और आखिरत में, मैं सख्त सजा दूंगा। वमा लहुम मिन नासिरीन, और उनके लिए कोई मददगार नहीं होगा। अल्लाह हू अकबर। देखिए काफिरों, यहाँ पे काफिरों से मुराद कौन है, अहले सलीब है और अहले तसलीस भी है। मुराद है कि जो कहते हैं ना कि ईसा अलैहिस्सलाम बेसिकली क्या है कि नौज़ बिल्लाह ट्रिनिटी का अकीदा है ना कि गॉड और ये और एक मरियम अलैहिस्सलाम को और अल्लाह ताला को इस अंदाज से कहते हैं ना अलग अलग इनको कि एक सन है और ये इस अंदाज से लाइक ये इनका बेटा है। बहुत से लोग क्या कहते हैं कि लाइक ईसा अलैहिस्सलाम सूली पर चढ़ गए, बहुत सारे जो क्रिश्चन है उनका ये अकीदा है और की वजह से वो कहते हैं अब हम जो भी कुछ करें तो बस वो तो सलीब चढ़ गए, उनको तो कत्ल कर दिया गया, वो हमारी वजह से अब हम जो भी करेंगे ईसा अलैहिस्सलाम बस कुर्बान हो गए ना। तो ये सारे अकीदे को बताया जा रहा है, ये सारे कुफर के अकीदे, ये जो भी इस तरह से ये अकीदा रखेगा ये सारे अल्लाह ताला फिर ऐसे लोगों के बारे में बता रहे हैं कि फिर मैं इनको शदीद अज़ाब दूंगा दुनिया और आखिरत में। अल्लाह हू अकबर। अल्लाह ताला ने इन काफिरों के बारे में बता दिया जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल और उसकी आयात के साथ कुफर किया, उन्हें दुनिया और आखिरत में शदीद अज़ाब। दुनिया के अज़ाब से मुराद क्या, कत्ल, कैद, ज़िल्लत और मस्कनत है। और आप देखिए ना क्या कुछ यहूद, हमने जब यहूदी का पढ़ा था आपको याद है, मुख्तसर के हाथ पिटे, पता नहीं किस किस के हाथ, टीचर्स के हाथों पिटे, कितना ज्यादा इनको धर बदर किया गया, दुनिया में भी इनको कत्ल किया गया, कितनी इनकी शामत आई। फिरौन ने देखिए इनके साथ क्या सलूक किया, कितना इनका जैसे कहा जाए मतलब एक तरह से इनकी क्या जिल्लत हुई ना, कैसे कैद भी किए गए, कैसे रुसवाई का मस्कना का वट आता था ना, कैसे वबाउ भी गदब मिन अल्लाह, अल्लाह के गजब के साथ लौटे। तो मुराद कि ये दुनिया का अजाब है जिनको दिया गया, और आखिरत में, आखिरत के अजाब से मुराद अल्लाह की नाराजगी है और जहन्नम का अजाब है। अल्लाह ना करे हमें से कोई रसूलों की लाई हुई तालीम, रसूलों की लाई हुई जो शरीयत है उसका इनकार करे और अल्लाह की नाराजगी और अल्लाह ताला की मतलब अल्लाह की नाराजगी की वजह से जहन्नम को दावत दे। अल्लाह ना करे हमें से कोई ऐसा हो। तो याद रखिए जो लोग हक का इनकार करते हैं उनके लिए दुनिया और आखिरत का अजाब है, इस वजह से कि वो दरअसल हक की मुखालफत करते हैं, सच्चाई की मुखालफत करते हैं। जो जहालत, याद रखिए ज्यादातर जो मुखालफत होती है ना या तो जहालत की वजह से होती है या इल्म आने की वजह से भी होती है, या फिर बाज़ औक़ात होता है कि मुखालफत की तीसरी वजह यह भी हो सकती है कि लाइक आपको पता है लेकिन आप बेसिकली ना अपनी इज्जत की वजह से उस चीज़ को छोड़ना नहीं चाहते। तो कहने का मकसद है कि जो भी हक का इनकार करेगा, सच्चाई का इनकार करेगा, दुनिया और आखिरत दोनों में उसके लिए अजाब है। अल्लाह ताला की नजर में इनकार करने वाले मुफसिद हैं। क्यों? क्योंकि वो खुद भी जन्नत से रुकते हैं और वो दूसरों को भी जिसे कहा जाए रोकने वाले हैं।
اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا فیصلہ کہ ایسے مفسدوں کو دنیا میں بھی سزا دی جائے اور آخرت میں بھی شدید عذاب سے ان کو مقدر کیا جائے. اسی لیے کہا جا رہا ہے وما لہم من ناصرین, ان کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا جو انہیں اللہ کے عذاب سے بچا سکے, نہ کسی شفاعت, نہ دوستی, نہ کوئی رشتہ داری, نہ کوئی بھی دوست احباب, کوئی کچھ نہیں کام آ سکیں گے. جنہیں وہ اللہ کو چھوڑ کر دوست بناتے تھے نا دنیا میں, انہیں کی پیروی کرتے تھے, وہ دنیا میں ان کے مددگار تھے, لیکن کل آخرت میں ایسا کچھ نہیں ہوگا. وہ انہیں اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکیں گے اور نہ ہی وہ ان کی سفارش کر سکیں گے. اس کے برعکس وہ لوگ وَمَا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. لیکن جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, بہت اہم آیت ہے کہ جنہوں نے ایمان لایا یعنی آمنا باللہ, یعنی ساری چیزوں پر ایمان لائے اور نیک عمل کیے. یہ نہیں کہا جا رہا کہ اچھے عمل کیے, نیک عمل کیے, یہ نہیں کہ اپنی مرضی سے جو جس عمل کو چاہا اچھا عمل کر دیا, یہ کوئی بات نہیں. یہ بھی تو دین کے نام پر خود سے نیک عمل ایجاد کر لیا اور اس کو دین سمجھ کے کرنے لگے. نہیں, رائچیس ڈیڈ ہوتی ہے وہ ڈیڈ جو خالص اللہ کے لیے اور اکارڈنگ ٹو انبیاء کی سنت کے مطابق ہو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو تو ایکسیپٹ ہوگی. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں انہیں پورے کے پورے اجر دوں گا, اور اللہ تعالیٰ ظالموں سے محبت نہیں رکھتا. بہت اہم ہے ایمان لانے میں تمام چیزیں آ جائیں گی. یاد رکھیے, اللہ پر, فرشتوں پر, کتابوں پر, رسولوں پر, موت کے بعد دوبارہ زندگی یعنی بادل باسل بادل موت پر, جس تقدیر پر, ساری چیزیں ایمانیات میں آ جائیں گی. اور عمل صالح کے اندر صرف آپ زبان سے نہیں کریں گے بلکہ سب دل سے, کہتے ہیں نا اقرار باللسان, تصدیق بالقلب اور عمل بالجواری, سب چیزوں سے, دل سے, زبان سے, بدن سے, وہ عمل جن کو رسولوں نے بتایا کہ یہ صحیح ہے, یہ آپ سے ریکوائرڈ ہے, آپ وہ کریں تو پھر جا کے اللہ کی رضا حاصل ہوتی. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے تو میں انہیں پورے کا پورا اجر دوں گا, انہیں ان کا پورا اجر دیا جائے گا. دنیا میں بھی ان کو عزت ملے گی, احترام ملے گا, پاکیزہ زندگی ملے گی, اللہ کی مدد ملے گی, اور آخرت میں بھی مکمل ثواب, آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کا مزید فضل و کرم ملے گا. ہم میں سے کون ہے جو اتنا فضل و کرم کو چھوڑ کر آج اگر رسولوں کی پیروی نہیں کرتے, ان کے طریقوں پر نہیں چلتے, تو دیکھیے کتنا نقصان ہے نا, کفر والا نقصان. تو ایمان والوں کو پورا پورا اجر, ایمان, نیک اعمال, کیونکہ وہ جہالت کو چھوڑ کر کس کی طرف آئے, اللہ تعالیٰ کی فرما بداری کا رویہ اختیار کیا اور اسی پر اپنی زندگی کی بنیاد رکھی. تو لہٰذا آخرت بھی ان کی انشاءاللہ, آج دنیا جو ہے وہ رب چاہیے ہوگی تو آخرت پھر آپ کو من چاہیے مل جائے گی. واللہ لا یحب الظالمین, اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. ظالم پر اللہ تعالیٰ غضبناک ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہے. ظلم اس کائنات کی فطرت کے خلاف ہے, یاد رکھیے, کیونکہ ظالم کیا کرتا ہے, حقدار کو اس کا حق نہیں دیتا. آج بھی دیکھیے معاشرے میں کتنا ظلمات میں, کیسے کیسے لوگ ایک دوسرے کا حق جسے کہا جائے کاٹ لیتے, نہیں دیتے. تو یاد رکھیں یہ فطرت کے خلاف ہے, جو جس کا حق ہے, حق عبادت اللہ کا حق ہے, تو صرف وہی عبادت کے لائق ہے. انبیاء بھی عبادت کے لائق نہیں ہیں. انبیاء کیا ہے, ان کے طریقے کو فالو کرنا, ان کے حکموں کو ماننا. کیوں؟ کیونکہ وہ وہی بات بتاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو وحی کی ہوتی ہے. تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کو ماننا, ان کے اتباع کرنا لازم ہے. اور جو ایسا نہیں کرتا تو وہ ظلم کرتا ہے, جو ایسا نہیں کرے گا وہ ظالم ہے, اور ظالموں پر اللہ تعالیٰ غضبناک ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ عادل ہے, اسی لیے وہ ظالم کو پسند نہیں کرتا, اسی لیے وہ نہیں چاہتا کہ بندے بندوں پر ظلم کریں. تو لہٰذا جو ایسا کرے گا بندوں پر, تو کل اللہ تعالیٰ اس کو اس کی جزا دے گا. اور جزا کا ورڈ عربی میں اچھی جزا کے لیے بھی آتا ہے, بری جزا کے لیے بھی آتا ہے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم, یہ ہے جو ہم پر حکمت آیات اور نصیحت میں سے تم پر پڑھتے ہیں. مراد ہے کہ یہ وہ آیات ہیں جو ذکر حکیم کی ہیں, یہ اللہ تعالیٰ اس کو پڑھتے ہیں. مراد ہے کہ آپ کو بتائی جا رہی ہے نا. تو یہاں مراد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے نبی کی امت مسلمہ پر احسان ہے. کس بات پر؟ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو حکمت والا محکم پختہ قرآن ہمیں دیا. یہ بہترین ریمائنڈر ہے. آپ دیکھیں نا, حکمت آیات اور نصیحت سے مراد کیا ہے؟ قرآن حکیم ہے. اللہ تعالیٰ نے پر حکمت قرآن مجید میں
हलाल और हराम के अहकामात बयान किए। अल्लाह ताला ने इस नसीहत भरे कुरान में अंबिया के हालात और वाकयात और मोजज़ात फरमाए जिनसे हमें साबित कदमी मिलती है, हमें इत्मीनान क़ल्ब मिलता है, हम इबरत हासिल करते हैं। व ज़िक्र और नसीहत है, कुरान मजीद की सिफत अज़्ज़िक्र है। क्यों? क्योंकि इसमें पिछली कौमों के हालात और वाकयात से नसीहत की जाती है। इसमें ऐसे अक़ली दलाइल है जिनसे हर साहिब शऊर नसीहत हासिल करता है। मैं और आप रुक के सोचें, क्या वाकई मैं और आप इस कुरान से हिकमतें लेते हैं, इस कुरान से नसीहत लेते हैं, शऊर हासिल करते हैं और उन बुराइयों से बचते हैं जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया या कुरान हकीम जिसकी तरफ हमें रहनुमाई कर रहे हूँ। तो कुरान हकीम में अल्लाह ताला की सिफात का तज़किरा है। कुरान हकीम में इंसान की पैदाइश, उसकी ज़िंदगी, उसकी मौत, उसके हिसाब और किताब और हमेशा की जन्नत जहन्नम का तज़किरा है। कुरान हकीम में अल्लाह के नबी की जिसे कहा जाए खुदाई मिशन से मोहब्बत, उसके लिए कोशिशें, उसके रास्ते की रुकावटें, उसके जानिसारों की कुर्बानी का तज़किरा है। कुरान हकीम में पिछले अम्बिया का तज़किरा है। कुरान हकीम सारी इंसानियत के लिए अज़्ज़िक्र है। देखिए अल हो गया ना, ये अज़्ज़िक्र है, ये लाम जो लगा है ना, इससे पता चल रहा है कि ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, ये सारी इंसानियत के लिए नसीहत है। अल्लाह करे ये नसीहत, ये रिमाइंडर, ये लोगों तक चला जाए ताकि लोग इससे नसीहत हासिल करके अपनी दुनिया और आखिरत को संवारें। कुरान मजीद हकीम है और हिकमत हमेशा जिंदा मखलूक की सफ़त है। याद रखिए जो शख्स हिकमत से खाली है ना, वो एक मुर्दा की तरह है। आपको बहुत ज़्यादा भी इल्म हो लेकिन हिकमत नहीं आती, हिकमत नहीं आती ना। जैसे आप देखिए बहुत से लोग घरों के कामों में बहुत ऑर्गेनाइज्ड होके काम करते हैं, वो हिकमत उनके अंदर होती है कि कैसे प्रॉपर वे में राइट टाइम पे राइट काम कैसे कैसे चीज़ों को मैनेज करना। कुछ लोग बिल्कुल बेढंगे किस्म के होते हैं, बस ऐसे ही फैलावा, ये चीज़ें यहाँ है, सारे काम जैसे है ना होते हैं ना जैसे अनऑर्गेनाइज्ड वे में, तो ये हिकमत नहीं होती। हालांकि आप इतने पढ़े लिखे लेकिन आपके घर की हालत ऐसी है, ऐसा लगता ही नहीं कि कहीं ऐसे हिकमत आपको छुई है। तो असल में जो हकीम बंदा होता है, हिकमत वाला बंदा होता है, हिकमत जो होती है बेसिकली आपको सही वक्त पे सही काम को करना सिखाती है ना। तो ये एक दाना शख्स के अंदर ये खूबी होती है जो वाकई अपने इल्म से फ़ायदा लेता है। तो असल बात है कि मैं और आप देख लें कि वाकई क्या इल्म ना मैं लेती जा रही हूँ मेरे अंदर हिकमत आ रही है। क्या बच्चा अभी बच्चा आए और आपने गुस्सा शुरू कर दिया, अब ये हिकमत थी, ये सही था। इस वक्त बच्चा अगर नाराज हो रहा है तो आप भी आगे से नाराज होकर दो जुमले आगे से कह रहे हैं तो आपको पता है इस वक्त उसने कुछ और आपको बोल देना है। तो इस वक्त आपने हिकमत का तकाजा क्या था, आप खामोश हो जाते और सही मौका देख के आप फिर उस बात को लेकर आते और उसको जरूर नसीहत करते, ठीक है ना। क्योंकि ये नसीहत भी भरा कुरान है तो आप नसीहत भी ले रहे हैं और हिकमत भी ले रहे हैं कि आपने किस वक्त कौन सी किस वक्त कैसे आपने फैसला करना है, घर के कामों को कैसे मैनेज करना है, अपने गुस्से को कैसे जनरलाइज करना है, अपने मामलात को कैसे टैकल करना है ना। तो ये साहिब बसीरत इंसान के अंदर आता है जब वो कुरान मजीद का मुताला करता है। इसीलिए कहा कुरान मजीद जिंदा कलाम है, दिलों की जिंदगी के लिए आए, अक्ल की गजा के लिए आए, जिंदगी को बदलने के लिए आए। इसका पैगाम हिकमत से लबरेज है जो इंसान के दिलों पर असरअंदाज होता है। तो अल्लाह करेगी जब तक ये कलाम हमारे दिल के अंदर असरअंदाज नहीं करेगा ना तो बात नहीं बनेगी। कुरान मजीद की कोई बात भी याद रखिए खिलाफ अक़ल नहीं है, खिलाफ वाकया नहीं है, कोई बात इंसानी फितरत के खिलाफ नहीं है। वो बात है कि मेरी और आपकी फितरत मसख हो जाए और मुझे और आपको अहकामात मुश्किल लगे और हम जैसे कहा जाए, मैंने शुरू में बताया ना कुछ नफ्स ऐसे होते हैं जो बुराई की तरफ ज्यादा मायल होते हैं। अपने नफ्स का मुहासबा करते रहिए कि कैसे अपने नफ्स को फितरत पे रखना है, फितरत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करना। ये इंसानी उसूल है जो जितना फितरत के करीब रहता है वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत में रहता है, लेकिन जब हम फितरत से हटते हैं और आज देखिए ना जब कुरान हमने छोड़ा तो हम कितना फितरत से अलग हो गए ना, कितना हमारी जिंदगी में यहूद और नसारा की चीजें आ गई। तो याद रखिए कुरान मजीद का कोई टॉपिक ऐसा नहीं है जो इंसानी फहम से बाला तर हो। उसका फहम यानी हम दुआ पढ़ते ना अल्लाहुम्मा फक्कीहना फिद्दीन, अल्लाहुम्मा फहमुल कुरान, यानी अल्लाह ताला मुझे कुरान का फहम दे दे। तो बात यह कि कोई ऐसे अहकाम है ही नहीं जो आपकी समझ में ना आ सके। अल्लाह ताला तो बार बार फरमाते हैं वह ना हल मिन मुद्दकिर, कौन है जो इसको कराम मजीद से बलकद यसनल कुरान अलिज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर की आयत आती है ना कि हमने इस कुरान को नसीहत के लिए आसान बनाया,
है तो है कोई तो इससे नसीहत ले तो बात ये, तो ये तो बहुत आसान है। असल बात है कि मैं और आप जब इसको दिल पर नहीं लेते, जब दिल पर नहीं लेते तो इसका मतलब बात अंदर गई नहीं, अंदर नहीं गई तो फिर कैसे नसीहत अंदर जाएगी, कैसे हमारे अमाल बदलेंगे, नहीं बदल सकते, हमारा तज़किया नहीं हो सकता जब तक कि इस कलाम को दिल पर नहीं उतारा जाए। आप देखिए यही वो कलाम था जिसने सहाबा के दिलों को हिला दिया था, उनके दिलों में इनकलाब पैदा कर दिया था कि वो एक अल्लाह के नबी की पुकार पर जान माल हर तरह की कुर्बानी करने को तैयार थे। लेकिन आज हमें कहा जाए कि अपनी जान और माल की कुर्बानी करो, हम इसे जो देने को तैयार हो। बात है कि ये कुरान हम कुरान मजीद हमारे दिल पर नहीं उतरता। अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमारे दिल पर असर करे। इसीलिए कहा इन्ना मसल ईसा इंदल्लाहि कमसल आदम खलकहु मिन तुराबिन सुम्मा क़ाल लहु कुन फयकून। ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल बताई जा रही है अल्लाह के नज़दीक आदम अलैहिस्सलाम की मिसाल जैसे। अल्लाह ताला ने इस आदम को मिट्टी से बनाया, फिर इसे कहा हो जा, तो वो हो गया मस्कून फयकून का। देखिए आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले बशर थे, दोनों की जिसे कहा पैदाइश के अंदर मुमासला बताई जा रही है कि यानी सबसे पहले जो बशर जिनको तस्लीम किया गया वो आदम अलैहिस्सलाम। अगर ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा हुए तो आदम अलैहिस्सलाम भी तो देखिए बगैर बाप और बगैर माँ के पैदा हुए, तो मुमासला तो है ना एक तरह से, है ना। आदम अलैहिस्सलाम के तो माँ बाप में से कोई भी नहीं था, तो बात यह कि उन पर तो किसी ने एतराज नहीं किया। तो ईसा अलैहिस्सलाम के अगर बगैर बाप के पैदा हुए तो इसमें क्यों लोगों ने इस अंदाज से बनाया कि ये नाउज़ बिल्लाह कोई खास है और ये अल्लाह है इस अंदाज से। तो मतलब कहने का मकसद क्या है, अल्लाह ताला ने तो मिसाल बयान कर दी कि आदम अलैहिस्सलाम को तो अल्लाह ताला ने खुद मिट्टी से पैदा किया, अपने हाथों से बनाया। आपको याद है तीन चीजों को अल्लाह ताला ने अपने हाथों से पैदा किया, आदम अलैहिस्सलाम को, तौरात को अपने हाथों से, कलम का भी याद है, और इसके अलावा जन्नत अदन को अपने हाथों से बनाया। तो कहने का मकसद क्या है कि यहाँ पे जब माँ और बाप दोनों के बगैर पैदा हुए आदम अलैहिस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह, तो ईसा अलैहिस्सलाम अगर बगैर बाप के पैदा हुए तो इसमें ऐसी क्या बात हो गई ना। तो ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बेटे कैसे हो सकते हैं, एक जिंदा, वो तो एक अल्लाह ताला तो एक जिंदा जावेद हस्ती है, इस पर तो कभी मौत नहीं आने वाली, मगर ईसा अलैहिस्सलाम पर तो मौत आएगी ना। तो ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बनाया, तो उसके दलाइल दिए जा रहे हैं कि तुम ईसा अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह का बेटा कहते हो और उनकी उनको इस अंदाज से, उनकी जो अनयूजुअल जो पैदाइश है उसको इस अंदाज से ताबीर करके उनको अल्लाह का बेटा बना देते हो, तो ऐसा करना दुरुस्त नहीं है। उनकी पैदाइश को देखो, तो आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश को देखो, वो सब इंसान थे और ये अल्लाह ताला की मर्जी है कि जिससे चाहे मौजाना पैदाइश ले लें। इसीलिए कहा अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम यानी को मिट्टी से बनाया, फिर कहा हो जा, तो वो हो जा, यानी अल्लाह ताला ने उनको बगैर माँ बाप के पैदा किया। इसलिए ईसाइयों के लिए तो आदम अलैहिस्सलाम के बारे में भी वही अकीदा रखना लाजिम आता जो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में रखते। लेकिन अब देखिए उन्होंने ऐसा आदम अलैहिस्सलाम के बारे में नहीं कहा, बिल्कुल नहीं कहा ना। तो बात ये कि यहाँ पे यही बात बताई जा रही है, अल्लाह ताला जब किसी काम का इरादा करता तो कहता हो जा हो जा, ये अल्लाह की कुदरत का शऊर दिलाया जा रहा है। बस अल्लाह के लिए कौन कहने की जरूरत है। आज हमारी जिंदगी में कितनी मुश्किल है, चाहे वो पेंडेमिक सिचुएशन हो ग्लोबल लेवल पर या जिसे कहा अपनी निजी सतह पर अपनी घरेलू मामलात में, बस अल्लाह ताला की कौन कहने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि वो बेसिकली ये उसकी कुदरत है, ये हर चीज अल्लाह ताला हर चीज पर कादर है। तो लिहाजा अल्लाह ताला हमारी जिंदगी में जो भी मुश्किलात हैं जिस अंदाज से भी, अल्लाह ताला तू कौन कह के हमारी तमाम मुश्किलात को दूर कर दे। अल्हक्कु मिन रब्बिका फला तकुन मिनल मुमतरी, यही हक है तेरे रब की जानिब से आप शक करने वालों में से ना हो जाए। यानी क्या हक है तेरे रब की तरफ से कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो कुछ बयान किया है वो हक है, यानी अल्लाह ताला ने जो खुला करामी मजीद में बता दिया कि ईसा अलैहिस्सलाम कैसे पैदा हुए, उनको कत्ल नहीं किया गया, मरियम अलैहिस्सलाम के अंदर कैसे रूह फूंकी गई और कैसे ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई, सारी बातें हक है और आला तरीन सच्चाई है। और इसी तरह ये भी कहा जा सकता है कि अम्बिया के वाकयात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी उम्मत के लिए खास कर देखिए ये सारी बातें हक भी है, और खास कर खास कर देखिए उम्मत के लिए तरबियत भी। इसीलिए कहा जा रहा है कि आप शक करने वालों में से ना हो जाएं, आप इसके बारे में किसी शक में ना रहें कि ईसा अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह के बंदे, उसके रसूल और इसका कलमा और रूह। मुराद है कि आपको यकीन होना चाहिए कि वो ऐसे ही हैं जैसे आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं, उसके उसके रसूल हैं, उसका कलमा है, उसकी रूह है। तो लिहाजा ईसा अलैहिस्सलाम भी ऐसे ही हैं। अल्लाह ताला ने हक को दलाइल के साथ वाजी किया
इसलिए इसीलिए कुरान मजीद में आता है ना फमाजा बादल हक इल्लल दलाल, फिर हक के बाद गुमराही के सिवा क्या है, यानी जब हक वाजे हो गया और इंसान हक को नहीं मानता तो फिर सिर्फ दलाल बाकी रह जाता है, गुमराही बाकी रह जाती है। सूरह यूनुस की आयत है आयत नंबर 32। तो लिहाजा हक के बाद सिर्फ गुमराही बाकी रह जाती है, तो लिहाजा जो हक को नहीं माने तो फिर वो गुमराह हो जाता है। फमन हाजतफी मिन बादी मा जाअका मिनल इल्म, फिर अब फिर क्या, फिर जो आपसे इसमें झगड़ा करे इसके बाद के जो इल्म इल्म में से आपके पास आ गया, तो आप कहें दो तुम आओ हम अपने बेटों को तो और तुम्हारे बेटों को बुलाएं और अपनी औरतों तुम्हारी औरतों को और अपने आप को और तुम्हें भी बुलाएं और हम गिड़गिड़ा कर दुआ करें बस हम झूठों पर अल्लाह ताला की लानत भेजें। यहाँ पे मुबाहला का तरीका, मुबाहला का तरीका बताया जा रहा था। मैं आसान से अल्फाज में बस बता दूं कि नजरान से एक वफद आया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और बेसिकली ये वफद में आकर जिसे कहा जाए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके सामने बहुत कुछ ईसा अलैहि सलाम के बारे में बताई, लेकिन ये माने नहीं किसी अंदाज में भी ना, कोई भी बात पर अल्लाह के नबी के ये ईमान ना लाए ना, किसी बात को इन्होंने नहीं सच माना बल्कि आपसे झगड़ा करने लगे ना। और नाउज़बिल्ला जैसे ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह के रबूबियत के मुकाम पर रखा ना, और जो भी दलाल अल्लाह के नबी पेश कर रहे थे, जो भी यकीन के साथ बता रहे थे, मतलब किसी बात को भी उन्होंने नहीं माना ना, तो फिर ऐसे मौके पर बल्कि आपकी मुखालफत शुरू कर दी और जिद पर आ गए ना। तो ये फिर ये एक एक कंडीशन होती है कि जब सामने वाला फरीक जो कि हक बयान, यानी अगर हक बयान करने वाला फरीक जो कि सामने वाले को दलाइल दे रहा है, जब उसको नहीं मानता ना, तो फिर इस मकसद के लिए मुबाहला का तरीका इस्तेमाल किया जाता है। मुबाहला का तरीका क्या किया जाता है, ताकि फैसला किया जाए कि हक पर कौन है बातिल पर कौन। तो हुआ ये कि इसको इसीलिए आयत मुबाहला भी कहा जाता है कि क्या हुआ कि जब इनको पता चला कि अल्लाह के नबी ने कहा ठीक है तुम भी आज अपने बेटों को लाओ अपनी अपनी जिसे कहा जाए हम भी अपने बेटों को लाए अपनी औरतों को लाओ हम भी अपनी औरतों को लाएंगे और फिर जो झूठा होगा उसके लिए हम गिड़गिड़ा कर दुआ मांगेंगे। अब क्या हुआ ऐसे मौके पर इनके साथ जो फुका आए थे उलमा आए थे उनमें से एक शख्स ने कहा ये सच्चा नबी होगा तो इसकी बददुआ हमें लग जाएगी और हम सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। तो लिहाजा इन्होंने साथ ही साथ कहा कि इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, यानी दो ऑप्शन था ना, या तो ये मुबाहला करते और तलाक हमेशा के लिए हलाक हो जाते खत्म हो जाते, या फिर क्या था कि ये मान जाते मानना भी नहीं चाहते थे। तो इन्होंने कहा इन्होंने जिजिया को मंजूर कर लिया उस वक्त ठीक है हम जिजिया देकर रहेंगे। तो यहाँ पे इसी की तरफ मेंशन है कि बेसिकली के यहाँ बताया जा रहा है कि दो ग्रोहों के दरमियान दलील से बात को ना माना जाए तो आखिरी चैलेंज क्या होता है मुबाहला के जरिए बेसिकली फैसला किया जा रहा है। मुबाहला क्या है, एक दूसरे पर लानत की बददुआ करने को कहते हैं। और इस फरीक और होता क्या इस मकसद के लिए, फरीकैन अपने बाल बच्चों को लेकर आते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत, और अल्लाह की लानत क्या होती है हमेशा के लिए अल्लाह की रहमत से जिसे कहा जाए मतलब महरूमी हो जाती है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुबाहला के लिए निकले तो आपके साथ फातिमा रदी अल्लाहु अन्हा थी, अन्हा थी, अली रदी अल्लाहु अन्हु, हसन हुसैन रदी अल्लाहु अन्हु थे। इसी तरह जो नजरानी थे जब उन्होंने ये देखा तो एकदम से घबरा गए और उन्होंने आपस में कहा कि नहीं भाई अगर ये वाकई उनमें से एक आलम था, उसने कहा कि बनी इस्माइल में अल्लाह ताला ने पैगंबर भेजने का तो वादा किया था क्योंकि वो आलम था उसको पता था किताब में है, तो हो सकता है कि वही पैगंबर है। फिर एक पैगंबर से अगर मुबाहला का नतीजा निकलेगा तो हमेशा के लिए हम हलाक हो जाएंगे, अगर हमने इसके साथ मुबाहला कर लिया तो अल्लाह की कसम वो कहते कि मैं ऐसे चेहरों को देख रहा हूँ अगर ये दुआ करेंगे तो पहाड़ भी अपनी जगह से हिल जाएंगे, इसलिए बेहतर है कि हम सुलह करके अपनी बस्तियों की तरफ निकल जाएं। तो लिहाजा इन्होंने ऐसा ही किया। और ये भी कहा जाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर ये चैलेंज कबूल कर लेता तो ये जो वादी है ना पूरी आग से आग बरसाती पूरी आग से भर जाती। यानी नबी की दुआ करना गड़गड़ाना बददुआ करना ये कोई छोटी बात, इमाम बुखारी सिदना हुज़ैफ़ा रदी अल्लाहु अन्हु से रिवायत करते कि नजरान के नसरानियों के दो सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुबाहले के लिए आए, हालात का जायजा लेने के बाद एक ने अपने साथी से कहा ऐसा ना करो अल्लाह की कसम अगर यहाँ अल्लाह के नबी है और हमने मुबाहला किया तो हम और हमारे बाद हमारी नस्ल कभी फला नहीं पाएगी। चुनांचा वो लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिजिया देने पर राजी हो गए। यानी जिजिया क्या, मैंने आपको बताया कि माल देकर अब इस्लामी हुकूमत उनकी बेसिकली उनकी जान और माल की हिफाजत करी। सही बुखारी की रिवायत है।
ये भी कहा जाता है, इमाम अहमद ने इब्ने अब्बास का कौल नकल किया कि अगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुबाहले की नियत करने वाले ऐसा कर गुजरते तो लौटने के बाद ना तो उन्हें अपना माल मिलता और ना ही अहल औलाद। ये सैयदना इब्ने अब्बास का कौल है तिर्मिज़ी और नसाई में। तो इसीलिए कहा जा रहा है इन्ना हाज़ा लहुम अल-क़िसतुल हक, बिलाशुबा ये यकीन सच्चा बयान है, अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है और बिलाशुबा अल्लाह ताला यकीनन वो सब पर ग़ालिब है, कमाल हिकमत वाला है। कलिमा इतनी अहम बात है ना, ये सच्चा बयान है। क्या चीज सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में? यकीनन ये सच्चा बयान है कि वो कलिमतुल्लाह है जिसे सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ से अलका किया गया और उसकी जानिब से रूह अल्लाह ताला के बंदे और उसके रसूल हैं। वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, उसके सिवा किसी की इबादत दुरुस्त नहीं है, कोई उसकी इबादत नहीं करे, अल्लाह के सिवा कोई माबूद हो ही नहीं सकता। और उसका हम ये तकाजा है कि अल्लाह को एक रब माने और उसी की गुलामी इख्तियार करें, उसी की बंदगी करें, उसी की अतात करें और उसी की तरफ हिदायत के लिए जिसे कहा जाए मतलब मुराद है कि उसी से हिदायत तलब करें, उसके सिवा और कोई आपको हिदायत नहीं दे सकता। उसी से अदब अखलाक के मामलात को दुरुस्त करें, चाहे जिंदगी के तौर तरीके हों, कानून हो, सब कुछ अल्लाह की रजा के मुताबिक। इन्नल्लाह लहुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वही सब पर ग़ालिब है, कमाल हिकमत वाला अल्लाह ताला ने। अल अज़ीज़ अल हकीम, अल अज़ीज़ क्या हर चीज पर गालिब, हर चीज उसके कब्ज़े कुदरत में, हकीम भी है, हिकमत वाला भी, हर चीज को सही मुकाम पर रखता है। अल्लाह ताला अल हकीम है, वो काफिरों के जरिए से मोमिनों की आजमाइश करता है और जिससे मोमिन कौली और अमली तौर पर जिहाद करते हैं और अल्लाह की रजा पर राजी रहते हैं। फ़इन तवल्लौ फ़इन्ना अल्लाहा अलीमुन बिल्मुफ़सिदीन, और अगर फिर वो मुंह मोड़े तो अल्लाह ताला फसाद करने वालों को यकीनन खूब जानने वाला है। अल्लाह अकबर, यानी वो तौहीद और हक को कबूल करने से इराज करेंगे तो अल्लाह ताला मुरादे के मुंह मोड़ने का मतलब क्या, वो तौहीद को नहीं मानेंगे, हक को कबूल नहीं करेंगे, तो लिहाजा अल्लाह ताला ऐसे फसाद करने वालों को खूब जानता है जो गैर अल्लाह की इबादत करते हैं और लोगों की वो उसकी दावत देते हैं। इसमें इनके लिए वाईद भी है और इनके लिए एक तरह से डरावा भी। और दुनिया का फसाद क्या, शर्क। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं ना, लव काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता, अगर इन दोनों में अल्लाह ताला के सिवा और भी माबूद होते तो इन दोनों में जरूर फसाद बर्पा हो जाता। अल अंबिया 22 में आता है। तो बता दिया अल्लाह ताला ने सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के हालात के बारे में कि वो सच्चे हैं, यहूदियों की खुफिया जो तदबीरों के इलम से जो उन्होंने किए कोई फायदा नहीं होगा, फिर मुबाहले की दावत है, फिर उस पर उनका रद्द अमल है। तो ये सारी चीजों का यकीन दिला के बता दिया कि बेसिकली जो भी ईसाइत जो भी दीन पेश करते हैं वो दरअसल दुरुस्त नहीं, उनका अकीदा ही दुरुस्त नहीं है ना। ईसा अलैहि सलाम को खुदा या खुदा का बेटा होने का जो दावा करते हैं उनका ये अकीदा, ये कोई भी वजह नहीं कि वो दुरुस्त हो। ईसा अलैहि सलाम को जिसे कहा जो अल्लाह ताला ने गैर मामूली अंदाज से पैदा किया, अनयूजुअल किसी अंदाज से पैदा किया, तो किसी मसलहत के तहत पैदा किया। मैं और आप नहीं जानते, मेरा और आपका काम के इस हक पर ईमान ले आए ना। और फिर आप देखिए ना कि अल्लाह ताला ने उन्हें मौजज़ात अता किए, बिल्कुल अनयूजुअल थे। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें सुले पर ना चढ़ने दिया, बिल्कुल अनयूजुअल था। इख्तियार अल्लाह ताला के, वो जिस बंदे को जो चाहे जैसे चाहे इस्तेमाल करे। दुआ तो ये कीजिए कि मैं और आप अल्लाह के रास्ते में इस्तेमाल हो जाए ना, अल्लाह ताला हमें अपने काम का बना ले। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे सारी चीज़ों को वाज़े कर दिया कि ईसा सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत और इनके मिशन में कोई फर्क नहीं है। आप देखिए ना, सैयदना ईसा अलैहि सलाम के हवारियों का मजहब भी इस्लाम था, ये वही मजहब है जो कुरान पेश कर रहा है। बाद में जो ईसाइत ने अपने मतलब बाद में जो जितनी भी ईसाई है वो इन अकायद में कायम नहीं रहे, तो लिहाजा उन्होंने किस किस अंदाज से अपने मजहब के अंदर कैसे कैसे जिसे कहा जाए शिर्क आ गया ना, कैसे कैसे तब्दीली कर दी। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको एक तौहीद पर कायम रहने वाला बना दे। واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। बहुत तेजी से आपको बताया, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम थोड़ा सा आपको मतलब ओवरऑल अल्हम्दुलिल्लाह आपको खुलासा बता दिया है और इंशाल्लाह हदीस भी आपको मेंशन कर दी है, लेकिन इंशाल्लाह फिर भी नेक्स्ट टाइम जब मैं पढ़ूंगी तो थोड़ा सा इंशाल्लाह आपको और से कर दूंगी। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा, बारकअल्लाहु फिक। इन आयात की तिलावत देखते हैं।
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين جزاك الله خيرا كثيرا بارك الله فيك اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق دے دے جو کمی کوتاہی رہ گئی اللہ تعالی اسے درگزر فرما دے وا جزاك الله خيرا كثيرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ان شاء الله آپ کی چھٹیاں آپ کے گروپ میں اناؤنس کر دی جائیں گے ٹھیک ہے نیکسٹ ویک آپ کا دو ویک آپ کی چھٹی ہوگی اور ہوپ فلی ان شاء اللہ 4 January سے آپ کی کلاسز ریزیوم ہو جائیں گی لیکن ان شاء اللہ پھر بھی ہم اس کو آپ کے گروپ میں ڈال دیں گے ٹھیک ہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ